direction, they don't follow. Somebody say, come, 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 and they're following there. Awesome. That's why I'm saying, why not? They're following here. Not because ice cream, no. हरे कृष्ण हरि बोल जय जय देव हरे कतल है ना जय जय देव हरे जय जय देव हरे भला सा जय जय देव हरे जय जय देव हरे जय जगन्नाथ हरे जय जय देव हरे जय जगन्नाथ हरे राधे कृष्ण को Krishna.
Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama Rama Shri Krishna Lila Katane Sudaksham
Avutaryam Maturiya Gunashchiruktam Arambriyam Purusham Mahantam Narayanam Tvam Shirasa Namami Tridandinam Bhakta Shiro Manimcha Shri Krishna Padabjadritai Gridi Chaitanya Lilamriti Sarasaram Narayanam Tvam Sitam Prapadi Manchakalpatarvyascha Kripa Sindhavyayvacha Patitanam Pavanibhyo Vaishnibhyo Namo Namam История появления божеств Джаганнат Балдеса Бадршит Судашна Чакра, то есть четверых, а не трех, рассказывает наш Гурдев в книге «Истоки Радха Ятры». Sorry. Махарадж просто мне говорит на английском. The story of appearance of four Thakurjis, not three, because Судашна Чакра also, is narrated by our Shri Gurudev in the book The Origin of Radha Yatra. It's a very ancient story. I will narrate as I remember. The time of existence of our universe divided on the two parts according to the duration of the life of the Chaturmukha Brahma. First half of his life, this universe is ruled by Nila Madhava. The other past, second part of his life, the universe is ruled by Jagannath Baladev, Subhadraji and Sudarshan Chakra. Previously, many, many millions years ago, one very nice king by the name of Indradyumna Maharaj stayed in somewhere in India. Yeah, and this is the when Satya Yuga starting, you know, this Jagannath temple, you know, he manifested in Satya Yuga. They are telling when start this Satya Yuga, you know, that time, you know, this is a Surya Vansh, dynasty of Surya Vansh, you know, Surya, son, dynasty of son. This name is the Indradyumna Maharaj. The name of his wife is Gundicha. We know he is one more mandir. After Jagannath Mandir was built by his wife. What is why is calling Gundicha Mandir. Gundicha. Yes. And you know this kingdom name is the, you know, who is the kingdom name is the Abanti. Abanti. Abanti Nagar, city of Abanti. Because this king was very pious, did so much punya, many, many pilgrimages, many sadhu come through his kingdom and stayed in his palace. Once, one pilgrimage came and narrated the story what he visited one very nice place which is called, maybe he not told about Nilgiri. They are coming, like this story is coming. This king is a very great devotee, you know. Maybe you heard before all kings, they are very pious activity. Bharat Maharaj, Prahlad Maharaj, Indradyumna Maharaj, Ambarishi Maharaj, you know, Prahlad Maharaj, Yudhishthira Maharaj, you know, they are everybody, mostly everybody before everybody big, big devotee. They are worshipped to Lord. So once this king have so much desire, how he can take darshan of Lord, you know, how you can take darshan of Lord. If your heart, core of heart, you know, some desire, I want take up darshan of Lord, then Krishna, Bhagavad Gita, Krishna telling, Tesam satat yuktanam bhajatang pritipurvakam tadami buddhi yogatam jam upajat. If by from heart, somebody so much desire, oh, I want take darshan of Lord, Krishna himself tell, I am everything arranged. How you can take darshan of Lord? So, the desire of Lord, you know, when he have so much enthusiasm, then Lord himself, he sent one sadhu. Then he sent one sadhu from this king. Now this sadhu came and he then glorify to Neel Madhav, you know. Then he doing glorify to about Neel Madhav. He told what Neel Madhav is so nice, beautiful, Thakurji, what everyone who looks at him,
will never return to his world, will never again take birth, he will be free. And then, and also he explained what this Thakurji Nilamada was very sundar, very, very beautiful. And the desire to see Thakurji become more strong in the heart of Indrajit Maharaj. But this sadhu, which came to stay for night at the palace of King Indrajumna, gone very, very early. Nobody saw him, how he's gone. And Indrajit Maharaj not asked him, in which place this Nilamadva is, in which place, how he can find. And what he did, he sent it few groups of persons who is close to him to find this place. And one group was leading by the son of his main pujari. What's his name, Maharaj? Vidyapati. And they must return during 1 month. 6 months. Maharaj, how many months you must return? 3 months. 3 months. 3 months. 6 months. But Vidyapati took 6 months. But other people suppose to come back 3 months, but because he went too far and not finding things, that's why he returned 6 months. Yashodhara говорит 6 months. Yashodhara is telling 6 months. And other party returned without any result. But Vidyapati not returned. In his searching, he found one nice place, one that's called one village where local leader Vishwavasa, yes, local Vishwavasa, he was a leader of this was village of Shabari. Maharaj, I don't understand who is Shabari, because it's a tribal. I know, understood it's low caste, but I want idea what they growing up sheep. This is the after. This thing comes after. And he, this Vishwas was also very pious person, and he accepted Vidyapati in his house. Then, actually, first time when he come Vidyapati to the house, he couldn't come inside because Vishwas was not in the house, and his daughter Lalita told to him, please, not Lalita. Lalita. When he first time came, she, Maharaj, I am not expert in this story. So many devotees can speak much better than I am. What I remember, when he first time came, Vishwas was not in house, and his daughter told, please excuse me, I could not allow you enter inside, but very soon my father coming and he will arrange for you everything. Soon actually Vishwas came and arranged everything, and he told to her daughter, this Vidyapati is great person, very nice, try to serve him in such a way what he likes you. Maybe I'm mixing some stories that I read and heard, is maybe problem with. and she served in such a way that soon desire to take her as wife came to the heart of Vidyapati, and they become wife and husband. And one thing has happened. Every day, mysterious, Vishwavasu going somewhere morning time and returning evening time. And then he's returning, he's so happy, and he has so much nice aroma coming from his body. Fragrance. Fragrance, yeah. And he asked, Vidyapati asked his wife, what's happened, from where he's coming? She told, I could not answer, it's a secret. And he told to his wife, what's the secret from are the part of me? You're my wife, you're the part of me. How you can make secrets? Secrets from enemy. Please tell me. And she told, okay, my father every day going to serve Nila Madhava Thakurji.
But that's why this nice fragrance coming from his body, he's so happy. And Vidyapati can feel very, very beautiful fragrance, which is never felt before. It was uncommon. And he understood this Nilamada, which is actually the goal or aim of his group, what he is looking. And he asked her wife, please do something, arrange something, what he will show me with Thakurji, Nilamadava. First, Vishwasa told, no. Because he was so greedy to serve Thakurji, he don't want to share service with anyone. And because if someone serving to Lord, he receiving buddhi. Just Maharaj told shloka from Bhagavad Gita, 10:10. Тешам сатата юктанам баджата прити пурва кам дадами буди йогам там и ганам пэмте. Someone who is have great desire to serve, Krishna is giving him so much, so nice, mati, means nice intelligence. And he can understand, oh, if I will show him, this means he also receive desire to serve Mr. Guruji. After him, one more person coming. And what will be? What I will receive? I will receive less and less service. He haven't desired to show. Even now Vidyapati is his relative, but he don't like to show him Thakurji. Then Vidyapati told to his wife, Lalita, please do something, arrange something, but I can look at this Thakurji. And she is found the one time and told to his father, you don't love me. I'm your daughter, but you don't love me. And she did, as our Gurudev told, used last argument, start to cry. It's better to me to die. He's my husband. We are one whole. Means two bodies, one heart. Yeah, two bodies in one heart. Yes, Tadatma. Devotee, actually, if family is devotee, it's really because if they are both have only one desire to serve, they will be Tadatma. I heard one story, but otherwise, other story. Anyway, Vishwasu could not do anything. He thought, okay, I will show him, I will arrange darshan of Nilamadava. But I not allow him see the way. What is my next day? He put covered his eyes completely, but Vishwavasu received Vidyapati received from his wife the bag with seeds. It's called mustard seeds. And then they going by cart to the place where Nilamadava. He gradually puts this close to the way with seeds. And after rains, this seeds giving plants, and it's very yellow. Anyway, it's very easy to see. Then mustard giving flowers, it's easy to see. In this way, he made the way. Even he could not, he made some trace. When we come to the Nilamadava place, first time Vidyapati saw the Thakurji, he was so emotional. And Vishwasu told, be here, I will prepare our parfinale and we will do puja to Nilamadava. In this time, then Vishwasu was busy with preparing parfinales. Vidyapati saw one strange thing. This place where Nilamadava was one kunda, and the bank of this kunda was one tree. Rahini kunda. On the Rahini kunda, on the bank of Rahini kunda was one tree, and this tree on the branch was one crow. This crow was started to sleep and fall down to the water of this kunda. And immediately, when he is drawn, he took form of four arms, shining and going to Vaikuntha.
And he understood, oh, it's so nice. Kunda, it can give me liberation immediately. What's the need to me to suffer here? It means the game ended. No need more illusion, no need more samsara. He just, he immediately got desire to drown himself in his kunda. But the arrival voice told, don't do this. You have particular purpose of your life. You must fulfill it because you received order from the king, and you will serve Lord in this way. And he stopped himself. And gradually, story was going on, and he returned to the kingdom of Indradyumna. And what Maharaj told, the king Indradyumna was so great person, so great is devoted, because in his heart was so strong desire to receive darshan and serve Thakurji. But he took all his kingdom, all citizens, everything, army, everything, and they go to the place where is Nilamadava. Usually, we know the general story. For example, during Kartik time, it's not my narration, I just heard recently, one devotee told me, devotees living in Delhi, Kartik time, close by Vrindavan, and they couldn't find the power go to Vrindavan during Kartik time, even they close by. Oh, some great devotee come in, and you stay in, for example, 4 hours, 5 hours from that place, also difficult samaya in mind. But this king, Indradyumna, was so great, but he left everything just for the darshan of Nilamadava. When he came to the place where Vishwasu staying, with all his village of Shabaras, of course, Vishwasu was not happy. Indradyumna was so great, has so strong desire to serve Thakurji. He came with all his kingdom. He couldn't just go away. It's not possible. It was the purpose of his life. And Vishwasu doesn't like to share the service. He was very greedy for service and started the war. You remember the story about in Samudragar, King Samudrasen and King Bhimasen, they fight it. What the purpose of fighting for Samudrasen? He had great desire to receive darshan of Krishna. By this reason, he was so strong. And they were ready to fight so much. And the Lord doesn't like when his bhaktas fighting. He did not love this. By this reason, came strong wind and so much sand, and this way of mustard flowers disappeared. Everything is disappeared. Nilamadava is disappeared. And Vishwasu unhappy. Indradyumna unhappy. Indradyumna thinking, I am just drawing myself in the ocean. Or I don't know. But anyway, what understood is Nilagiri is close to the ocean, this place. He thought, I will die, I will do suicide, not eating, not sleeping like this. And again, the voice of Lord, arrival voice told, don't do this. Very soon I will come here as Daru Brahma, means the true Paramatattva in form of Daru, locks of wood. And they saw these logs of wood, these special signatures, this chakra, padma, gada, and chanka. This was what in this way we understood. This is Lord himself. And they tried to take out from the wood to the bank, but very difficult. Only then they united all the two groups, Vishwasu and Indradyumna Maharaj, then they can take out this Daru Brahma. And then how to make Thakurji? When Hare Krishna, when the king try to take from here temple, then he cannot move, you know. They cannot move this, you know, this wooden log. Then he again, king becomes very unhappy, what can I do? Then again,
Neel Madhav, he gave dream. Oh, then I can go. If calling to two person, one is the Vidyapati, another is the Vishwabasu, you know, only through them, then I can go. Then make one very nicely, golden chariot, and one side is the Vidyapati, one side is the Vishwabasu, and touch. Easily, you know, this Tarubrahma, you know, come to this throne, and they are doing very nice kirtan. Through this kirtan, they are take from to here, Jagannath temple. Okay, now I am telling in Hindi. Somebody English, understand? Somebody English. If Prabhu doing translate, you can listening, okay? Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Ram Ram Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram ठाकुर जी को कीर्तन करते करते ले गए जहां पर मंदिर जगन्नाथ जी का मंदिर। अभी मूर्ति बनाना चाह रहे हैं, बड़े बड़े मिस्त्रियों को बुलाए, लेकिन कोई भी अस्त्र उसमें टच कराओ तो सारे अस्त्र एकदम चूर चूर हो जाते, चकनाचूर हो जाता है। वो लकड़ी में थोड़ी सी खोरच तक भी नहीं आई। अभी राजा फिर चिंता में पड़ गए। इतने में एक महाराणा, उड़ीसा में महाराणा, जो कारपेंटर को महाराणा कहते हैं, जिसका नाम था अनंत। अनंत कौन है? बलदेव प्रभु। मानो भगवान जगन्नाथ जी को कौन बना सकते हैं? सब नहीं बना सकते, कौन बना सकते हैं? श्री बलदेव प्रभु ही बना सकते हैं। मानो साक्षात, क्योंकि वो संदिनी शक्ति की अधिष्ठात्री देवता श्री बलराम प्रभु। ब्लसी बलराम प्रभु की, अरे जोर ग्रोज, ब्लसी ताऊ भैया की। इसलिए उन्होंने, वो कारपेंटर का नाम था अनंत, तो वो आकर के बोले मैं इसको बना दूंगा, लेकिन एक घर बनाओ और 21 दिन तक उसको खोलना नहीं। अभी उन्होंने सूर किया बनाना। जब सूर किया, अभी जैसे लकड़ी को काटते हैं ना, उसमें आवाज आ रही थी, लेकिन वो 14 दिन तक तो उसकी आवाज आई, लेकिन 14 दिन के बाद में वो आवाज गायब हो गया। इतने में जो रानी गुंडचा थी, बोले देखो महाराज, 14 दिन तक तो आवाज आई, अभी तो आवाज बंद हो गया। वो था ब्राह्मण, देखने में ब्राह्मण वैसे था, बूढ़े थे। अगर अंदर में मर गया होगा ना, अभी 14 दिन तक तो खाना भी नहीं खाए, अगर मर गया तो हमें ब्रह्म हत्या की पाप लगेगी। एक तो जगन्नाथ जी बन नहीं रहे, दूसरे ब्रह्म हत्या का पाप, फिर सर पर लो। इसलिए ये दरवाजा को जल्दी जल्दी खोलो, दरवाजा को खोलो। अभी राजा अभी चिंता में पड़ गए हैं, राजा चिंता में पड़ गए, अभी क्या करनी चाहिए। जब उन्होंने दरवाजा को तोड़े, वो अंदर से बंद था, तोड़े तो देखा जगन्नाथ जी जैसे हम देख रहे ना, ऐसे हाथ है उनके, प्यार नहीं, इतने बड़ी बड़ी आंख है, इतने बनवारा जाए, इतने बड़ी बड़ी उनको, इतने बड़ी बड़ी आंख है जगन्नाथ जी की, हाँ, इतने बड़ी बड़ी आंख है। अभी राजा तो दुखी दुखी हो गए, बोले हमारी तो इनके चरण में अपराध हो गया है, क्योंकि हमें बताए थे 21 दिन तक खोलना नहीं, अभी 14 दिन में ही खोल दिया, इसलिए हमारी अपराध हो गई, ठाकुर जी के चरण में अपराध हो गई। फिर राजा पूरा खाना पीना छोड़ करके, राजा फिर खाना पीना छोड़ दी। इतने में राजा को स्वप्न आया, बोले महाराज आप चिंता मत करो, ये जो विग्रह आप दर्शन की है, यही मेरा नित्य स्वरूप है, इसी रूप में ही जगत में मैं प्रकट होना चाहता था, ये मेरे नित्य स्वरूप है। हाँ,
अगर मेरे स्वरूप आप दर्शन करना चाहते हो, एक काम करना, सोने में और चांदी में मेरे स्वरूप को बना देना। बना करके जब जब, जैसे जब कृष्ण का जन्माष्टमी होता है, जन्माष्टमी में क्या करो, मेरे जो कृष्ण स्वरूप है जगन्नाथ जी को कृष्ण रूप गोपाल रूप बना दो, वो सोने चांदी में। जब भगवान राम आते हैं, हैं? उसी समय भगवान कृष्ण जगन्नाथ जी को ऊपर बढ़िया इसे जगन्नाथ जी को राम स्वरूप में बना देते, सोने में उनका छत्री है। सुभद्रा जी को बना देते हैं जानकी, और श्री बलदेव प्रभु को बना देते हैं लक्ष्मण, और हाथ में धनुष है। जब वामन अवतार आती है जगन्नाथ जी को एकदम सोने चांदी में वामन का अवतार बना देते हैं, एकदम सोने में बनी हुई है। इसलिए जो जगन्नाथ जी कौन है, बोले ये कृष्ण ही, ये जगन्नाथ जी कृष्ण ही हुए, बोले यही मेरी नित्य स्वरूप है। अभी उन्होंने वो मंदिर बनवाया, अभी मंदिर बना करके उसको स्थापन करना चाहते हैं, सोचते हैं किसको द्वारा स्थापन कराए, बोले ब्रह्मा जी को द्वारा हम स्थापन कराएंगे। इसलिए इंद्रदुम्न महाराज वो ब्रह्मा को लेने के लिए गए ब्रह्मलोक में, लेकिन उसी समय ब्रह्मा जी कुछ अपना काम में व्यस्त थे, तो अभी उनको मिलते समय थोड़ी लेट हो गया। जब ब्रह्मा जी आए, बोले क्या बात है, बोले ऐसे ऐसे बात है, हम जगन्नाथ जी की मंदिर बनवाए, हम सोच रहे हैं आपको द्वारा ये मंदिर को हम स्थापन करें, हैं? आपके हाथ से स्थापन करें। तब ब्रह्मा जी, हैं? जब उन्होंने ब्रह्मा जी को लेकर के आए, लेकिन इसी मरते जगत में कितने जीव बीत गए। अभी यहाँ पर और एक राजा आकर के राजत्व कर रहा है, हैं? यहाँ पर और एक राजा राजत्व कर रहा है, हाँ? वो जो राजा था पूरा मंदिर ढक गया रति में। एक दिन एक राजा जा रहा था, जो मंदिर का जो चक्र था, मंदिर का चक्र में घोड़ा का पैर लगते ही घोड़ा गिर पड़ा। राजा ने देखा, भैया ये क्या है, ये गिर पड़ा कैसे, क्या चीज। उन्होंने हटाया रेती को, देखा चक्र जैसे और थोड़ा ज्यादा हटाया, हटाते हटाते देखा जो जगन्नाथ पूरा जो मंदिर, पूरा के पूरा जगन्नाथ जी का मंदिर वो मिट्टी को नीचे से निकला। फिर राजा ने देखा, भैया वैसे ही हमें एक मंदिर मिल गया, रेती खोदते खोदते मंदिर मिल गया। अभी वो राजा उसके ऊपर में आधिपत्य विस्तार करते हुए कहते, ये मंदिर को मैंने बनाया, ये मंदिर मेरा है। इतने में जब इंद्रदुम्न महाराज आए, देखा और एक राजा राजत्व कर रहे हैं, अभी दोनों में लड़ाई हुई, बोले ये मेरे और ये मेरे हैं। लेकिन जगन्नाथ मंदिर को अंदर में एक वृक्ष है जिसका नाम अक्षय बट है, और उसी बट वृक्ष को ऊपर में जो काक भुसुंडी, जो अनादि काल से हरि अनंत, हरि कथा अनंत, कहते अनंत काल से अनंत भगवान की कथा को ये काक भुसुंडी बोलता रहता है। इन्होंने देखा कि जो काक भुसुंडी था, उन्होंने साखी गवाह दिया है, बोले नहीं ये जो मंदिर है राजा इंद्रदुम्न ने ही ये मंदिर को बनवाया, लेकिन ये परवर्ती समय में रेती में ढक जाने पर ये जो आप हो ये मंदिर को संस्कार करवाए, उसको रेतियों से आप निकलवाए, लेकिन इसको बनाने वाले कौन है, श्री इंद्रदुम्न महाराज। बोले श्री इंद्रदुम्न महाराज की। इसलिए ये इंद्रदुम्न महाराज, अभी उन्होंने ब्रह्मा जी को बोले आप स्थापन करो, बोले भैया मैं क्या स्थापन करूंगा, ये जगन्नाथ स्वयं मैनिफेस्ट है, ये अपने आप श्री जगन्नाथ जी का जो ये विग्रह है वो स्वयं प्रकाशित हुए हैं, ठाकुर जी को प्रकाशित किए हैं, इसलिए मैं ये ठाकुर जी का स्थापन नहीं कर सकता हूं। बोले फिर, बोले मैं एक काम कर दूंगा, केवल ऊपर में झंडा को गाड़ दूंगा, ऊपर में झंडा केवल मैं गाड़ देता हूं, इतना कर दूंगा। इसलिए ब्रह्मा जी ने मंदिर के ऊपर में, उन्होंने ये झंडे को, उन्होंने मंदिर के ऊपर में
ये झंडे को उन्होंने गाड़ दिए, गाड़ करके फिर जगन्नाथ जी का सेवा पूजा कैसे होगी, हैं? कितना बार जगन्नाथ जी को भोग लगेगा, क्या क्या भोग लगेगी, उन्होंने सबके सब उन्होंने सब विधि विधान पूर्वक उन्होंने सब कुछ लिख दिए। इसलिए ब्रह्मा जी जैसे उन्होंने बताए अभी भी जगन्नाथ जी की सेवा पूजा, वैसे जगन्नाथ जी की सेवा पूजा हो रही है। इसलिए अभी भी अंदर में आलू नहीं जाता है, पटाटर नो अलाउ, टमाटर ना अलाउ, फूलगोभी कलीफ्लावर ना अलाउ, कैबेज ना अलाउ, करतुस का ना अलाउ, कहते कहते उसी समय में चिल्ली चिल्ली ना अलाउ, है ना, ना अलाउ चिल्ली, क्योंकि उसी समय में जो जो सब्जी था ये सब बाद में विदेश से आया है सारी सब्जी, इसलिए जो जो चीज पहले उपलब्ध था ब्रह्मा जी वो वस्तु को उन्होंने लिख कर गए। अभी भी उसी नियम के अनुरूप मंदिर की सेवा पूजा भी उसी नियम के अनुरूप मंदिर की सारी सेवा पूजा हो रही है, सारी सेवा पूजा। अभी जगन्नाथ जी प्रसन्न हो गए, इंद्रदुम्न महाराज के ऊपर में खुश हो गए, बोले महाराज आप कुछ बर मांगो, आप कुछ बर मांगो, हैं? इसलिए उन्होंने दो तीन बर मांगे हैं। उनने पहला बर मांगे, आप दिन में इतना भोजन करो, दिन भर खाते रहो, इतने खाओ आपका हाथ कभी नहीं सूखनी चाहिए, क्योंकि जैसे अभी भोजन किया, हाथ धो करके अभी उठे, हाथ धो करके अभी उठे, हाथ सूखने से पहले और एक बार खाना आ गया, प्रभु ऊपर इधर आ जाओ, इसलिए और एक बार खाना आ गया, खाना आ गया तो फिर उन्होंने भोजन किए, भोजन करके जब फिर हाथ धो करके फिर उठे, फिर खाना आ गया, ये किधर आ जाओ, फिर उन्होंने फिर खाने के लिए बैठ गए। इसलिए जगन्नाथ जी को 56 बार भोग लगता है, 56 टाइम, यू नो, अफड़ी की प्रसाद होल डे जगन्नाथ ईटिंग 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 जगन्नाथ। इसलिए कहते उन्होंने ऐसे बर क्यों मांगे, कारण क्या, बोले कारण है जगन्नाथ जी जितना बाहर खाना खाएंगे, जितना खाएंगे लोगों को उतना जगन्नाथ जी की प्रसाद मिलेगा, उतना बार जगन्नाथ जी को प्रसाद उतना बार मिलेगा, और जितना प्रसाद जीवों को मिलेगा जीव का उतना कल्याण है। इसलिए भक्ति मनोहर ठाकुर कहते हैं ना, प्रसाद सेवा करते हाया सकल प्रपंच जाया, सोत भक्त चरण रेणु भजन आनो कोला, भक्त सेवा परम सीधि प्रेम लती कर मोला, सोत भक्त चरण रेणु भजन आनो कोला। इसलिए भले जितना बार हम भगवान की प्रसाद पाएंगे क्या होगा, हमारा इंद्रिय क्या है, बड़ा चंचल है इंद्रिय, हमारी विषय का तरफ में भागता है, लेकिन जब भगवान का प्रसाद को सेवा करते हैं कि जो दुर्बार इंद्रिय है, जो प्रबल जो इंद्रिय है, वो धीरे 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 कंट्रोल हो जाता है। इसलिए हिंदी में कहते हैं जैसे खाओगे अन्न और वैसे बनेगा मन, जैसे हम अन्न खाएंगे हमारा मन भी वैसे बनेगा। इसलिए जगन्नाथ जी बड़े दयालु हुए, दिन भर खाते हैं, अब आनंद बाजार में जाओ जगन्नाथ दिन भर ही प्रसाद बिकता है, दिन भर नॉन स्टॉप दिन भर प्रसाद बिकता है। उनने एक बार मांगे, दूसरे बार क्या मांगे, बोले प्रभु मेरे वंश में कोई नहीं रहे, तो भगवान बोले ऐसे क्यों मांग रहे हो, मेरे वंश में क्यों नहीं रहे, इसमें ऐसे क्यों मांग रहे हो, बोले प्रभु अगर मेरे वंश में कोई रहेगा ना, फिर ये मंदिर का सेवा पूजा चलना बड़ा कठिन हो जाएगा, क्योंकि जो आएगा बोले ये मेरे मंदिर है, फिर उसको ऊपर अपना आधिपत्य को विस्तार करना चाहेगा। इसलिए ये जो जगन्नाथ जी की जो सेवा पूजा चलने वाली है, बीच में फिर चलेगी नहीं, है? जो आएगा मेरा मंदिर बोलेगा फिर चलेगा नहीं,
इसलिए मेरे वंश निर्वंश हो जाए। फिर जगन्नाथ जी तो एकदम रीझ गए, जिसने इतने बड़े मंदिर बनाया और लास्ट में कहते मेरे वंश में कोई रहे नहीं, कोई दावी नहीं करे। जगन्नाथ जी बड़े प्रसन्न हो गए। फिर जगन्नाथ जी उनको आशीर्वाद दिया, बोले देखो तुम्हारी सेवा में मैं संतुष्ट हो गया हूँ, सेवा में संतुष्ट हो गया हूँ। देखो जगन्नाथ जी क्या वरदान है। आप तो देखना जगन्नाथ जी जब मंदिर से आते हैं ना, जब मंदिर से आते हैं रथ में, कैसे कैसे लाते हैं जगन्नाथ जी को पकड़ करके, ऐसे ऐसे करते करते नीचे नीचे घिसड़ते घिसड़ते उसको नीचे बांध देते हैं कुछ चीज को, जगन्नाथ जी को ऐसे ऐसे घिसड़ते घिसड़ते लाते हैं। लेकिन बोले मेरे को तो ऊपर से नीचे तक हमें धीरे धीरे ऐसे नीचे करके लाएंगे, लेकिन जब तुम मेरे पास में आओगे ना, रथ में बैठ करके आओगे, ऐसे चल करके नहीं आओगे। इसलिए आप देखना जब जगन्नाथ जी की, जब राजा आकर के झाड़ू लगाता है ना, कैसे आता है, रथ में बैठ करके आता है, पालकी में बैठ कर आता है। लेकिन जब जगन्नाथ जी आते हैं मंदिर से पालकी में बैठ करके नहीं, जगन्नाथ जी को नीचे से हैं, नीचे नीचे उनको पकड़ करके आप देखे होंगे ऐसे ऐसे करते करते लाते हैं। बोले मैं आऊंगा तो नीचे हो करके, लेकिन तुम जब आओगे पालकी में बैठ करके आओगे, मतलब इतने प्रसन्न होंगे। और जगन्नाथ जब आते हैं, हम देखना रथ यात्रा के समय में उनको सामने एक छतरी रहता है, एक छतरी, एक अम्ब्रेला। लेकिन जब तुम आओगे तुम्हारा एक नहीं दो अम्ब्रेला तुम्हारे लिए, दो छतरी तुम्हारा लिए रहेगा हैं। इसलिए जब राजा आता है ना, दो तरफ में उनको दो छतरी ऐसे करके जगन्नाथ जी को, जो छतरी लेकर के श्री राजा को, जो छतरी लेकर के राजा को लेकर के आते हैं हैं। इसलिए राजा को उन्होंने और कुछ वरदान दिया, मेरे याद नहीं आ रहे हैं। बोले तुमको ऐसे तुमको पूजा मिलेगा है? तुमको ऐसे तुमको पूजा मिलेगा। इतने जगन्नाथ जी उनको भर में संतुष्ट जगन्नाथ जी इनको भर हो गए। इसलिए ये एक कथा है श्री जगन्नाथ जी कैसे प्रकट हुए, ये एक कथा है। और सर्वप्रथम जब लकड़ी रूप में दारू ब्रह्म रूप में आए, यहीं पर ही ऐसी स्थान पर ही लकड़ी आकर के यहीं पर आकर के लगे। इसलिए हमारे जो गुरुदेव ने, इसलिए ये होटल को, ये चक्र तीर्थ के पास में गुरुदेव ने ये मंदिर को लिया है हा? गुरुदेव इसलिए, और अंतिम समय में गुरुदेव यहीं पर ही अंतर ध्यान लीला को प्रकाश यहीं पर करते हैं। राधानाथ प्रभु जी आप है ना, राधानाथ प्रभु जो दूसरी जो कथा जो है ना, जो रोहिणी माता कथा सुनाती है, रोहिणी देवी जो कथा सुनाती है, वो जगन्नाथ जी कैसे हुई, आप ये कथा को थोड़ा सुना दो, ये हिंदी में सुना दो, ये ट्रांसलेशन हमारे प्रभु जी करते हैं। अब ये कथा हरे कृष्णा, दिस इज द वन स्टोरी हाउ जगन्नाथ जी मैनिफेस्टेस, ये हाउ जगन्नाथ जी कैसे प्रकट हुई है, ये एक कथा है। लेकिन अभी प्रश्न है, ये जगन्नाथ जी ऐसे बड़े बड़े आंख क्यों हो गए, इसका क्या रहस्य है, और उनका हाथ ऐसे क्यों है, जिसको श्री सनातन गोस्वामी बृहद भागवत अमृत में और हमारे गुरुदेव ने बड़े सुंदर रूप में एक सीक्रेट ऑफ रथ यात्रा, हमारे जो महाराज जी ने, गुरुदेव ने बड़े सुंदर कथा उन्होंने सुनाई, कैसे जगन्नाथ जी इस रूप में आए। हमारे बीच में हमारे श्री राधानाथ प्रभु जी है, ये नोएडा में प्रभु जी रहते हैं, इसलिए हमारे प्रभु जी आपको उसी को ऊपर में बड़े सुंदर कथा सुनाएंगे, वो दूसरे रूप में जगन्नाथ जी कैसे प्रकट हुए। ठीक है, बोले जय जगन्नाथ महाप्रभु की, बोले श्री बलदेव प्रभु की, बोले सुभद्रा देवी की, बोले श्री सुदर्शन चक्र की, हिताय गौर ब्रह्मानंदे हरि हरि बोल। मैं सर्वप्रथम मेरे गुरु पाद पद्मा नित्य लीला प्रवेश जय ओम विष्णु पाद परमहंस परिव्राज आचार्य अस्त्रोत्र शत युगाचार्य श्री श्रीमद भक्ति वेदांत शिल नारायण गोस्वामी महाराज जी के अभय चरणारविंद में अनंत कोटि तपत प्रणाम करते हुए
उनकी कृपा याचना करता हूँ। तदुपरांत नित्य लीला प्रवेश जयं विष्णुपाद परमहंस परिवराज काचार्य स्तोत्र श्री श्रीमद भक्ति वेदांत स्वामी महाराज शील प्रभुपाद जी के चरण सरोज में अनंत कोटि दंडत प्रणाम। रूप अनुगुरु परंपरा के चरणों में अनंत कोटि दंडत प्रणाम। पूज्य पाद भक्ति वेदांत श्रीधर महाराज जी के चरणों में मेरा अनंत कोटि दंडत प्रणाम। उपस्थित ब्रह्मचारीगण, वैष्णव वैष्णवी, माता भाई बहन प्रभु, आप सभी के चरणों मेरा यथा योग्य प्रणाम। हम जो श्री जगन्नाथ जी का जो इस रूप में दर्शन करते हैं, ये जो जगन्नाथ जी का जो स्वरूप है, ये जगन्नाथ जी का स्वरूप है अपने भक्तों के लिए विलाप करते हुए। हरे कृष्ण, हरे कृष्ण, हरे कृष्ण, हरे कृष्ण। यही केवल एक ऐसा स्वरूप है जहां भगवान अपने भक्तों के लिए विलाप कर रहे हैं, भक्तों के लिए रो रहे हैं। हमने आम जगत में देखते हैं कि भक्त लोग जो है वे भगवान के लिए रोते हैं। भक्त भगवान के लिए रोए तो विशेष महिमा तो है, लेकिन बहुत कॉमन सी बात है कि भक्त लोग जो है वे भगवान के लिए रोते हैं। लेकिन भगवान जिन भक्तों के लिए रोते हैं, उन भक्तों की कैसी महिमा होगी जिन भक्तों के विरह में भगवान रोते हैं, भगवान विलाप करते हैं, जिनके विरह ताप से भगवान भी ग्रसित रहते हैं, उन भक्तों की कैसी महिमा। इसमें इसी संदर्भ में हमारे गुरुपाद पद्म एक बड़ी हृदय विदारक कथा को सुनाते और वो गुरुदेव बताते कि जब अक्रूर जी भगवान श्री कृष्ण को मथुरा में ले आए और मथुरा में भगवान ने कंस का उद्धार किया, अपने माता पिता देवकी और वसुदेव को मुक्त कराया जेल से, तो ब्रज में रहते हुए भगवान का यज्ञोपवीत संस्कार नहीं हुआ। यज्ञोपवीत संस्कार क्या? गर्गाचार्य जी के द्वारा जो उनका नामकरण संस्कार है, वो भी बड़ा छिपा करके, बड़ा गौशाला में चुपचाप नामकरण संस्कार को कर लिया गया। बाकी कोई संस्कार नहीं हुए, क्योंकि संस्कार होने से कहीं कंस आदि को पता ना लग जाए, इसी कारण कोई संस्कार नहीं हुआ। तो यहां पर जब यज्ञोपवीत संस्कार हुआ और यज्ञोपवीत संस्कार होने के उपरांत जिसका यज्ञोपवीत संस्कार होता है उस ब्रह्मचारी को भिक्षा या भिक्षा मांगनी होती है, और सबसे पहले जो भिक्षा है वो अपनी माता से मांगनी। तो भगवान श्री कृष्ण का और बलराम जी का यज्ञोपवीत संस्कार हुआ और भगवान श्री कृष्ण, बलराम जी तो रोहिणी मैया के पास गए भिक्षा के लिए, और भगवान श्री कृष्ण जब देवकी मैया के पास गए तो उनको स्मरण होया यशोदा मैया का, कि किस प्रकार यशोदा मैया एक समय उनको प्रेम से गोदी में लिटा करके स्तनपान कराते हुए, प्रेम से उनके माथा को चूमते हुए, उनके सर को सूंघते हुए, उनके बालों में अपने हाथ को सहलाते हुए, किस प्रकार यशोदा मैया ने कहा कि लाला देखना, एक दिन जब तुम्हारा यज्ञोपवीत संस्कार होगा और तुम मुझसे भिक्षा मांगने के लिए आओगे तो तुम्हारी झोली में मैं इतनी भिक्षा को रखूंगी कि तुम उस भिक्षा के वजन को लेकर के खड़े नहीं हो पाओगे और उस भिक्षा को लेकर के धड़ाम से जमीन पर बैठ जाओगे। जैसे ही इस बात को स्मरण हुआ भगवान श्री कृष्ण को और उन्हें ब्रज की स्मृति हो आई, मैया यशोदा की, नंद बाबा की स्मृति हो आई, तो वे भूल गए कि वे मथुरा में हैं
और देवकी मैया से जो है भिक्षा मांग रहे हैं, और मैया यशोदा करते हुए देवकी की ओर भागे और गिर करके वे बेहोश हो गए। तो देवकी और वसुदेव ने विचार किया कि ये कृष्ण को, हमारे लाला को, ये नंद बाबा ने और यशोदा ने इतना प्रेम दिया, इतने प्रेम से रखा है कि ये उनके प्रेम को अभी भूल नहीं पा रहे, और जब तक उनके प्रेम को नहीं भूले तो तब तक हमें पूर्ण रूप से माता पिता के रूप में स्वीकार करके और हमारे को वो स्थिति मिले वो नहीं होने वाला है। इसीलिए उन्होंने क्या किया कि ये यहाँ से ब्रज के निकट है, वृंदावन के निकट है, तो इसको यहाँ पर स्मृति बनी रहती है, इसलिए क्या करो इसको यहाँ से बहुत दूर भेज दो, क्योंकि जो दूर भेज देंगे, इंग्लिश में वैसे भी कहावत है आउट ऑफ साइट आउट ऑफ माइंड, जब दूर चले जाएंगे तो दूर चले जाने के कारण क्या होगा, इनको धीरे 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 जो है वो स्मृति शिथिल होने लगेगी, और इसी कारण से उनको गुरुदेव के यहाँ गुरुकुल में शिक्षा ग्रहण करने के लिए ये उज्जैन में भेजा गया। इतना दूर, वहां से 1000 किलोमीटर, लगभग 1100 किलोमीटर दूर श्री उज्जैनी नगरी में उनको संदीपनी मुनि के आश्रम में शिक्षा ग्रहण करने के लिए भेजा गया। जब शिक्षा ग्रहण करके प्रभु लौटे, 64 दिन में ही 64 कलाओं को सीखा संदीपनी मुनि के आश्रम में, और वे जब वहां से लौटे तो तब विचार करने लगे कि एक बार ये ब्रजवासियों के प्रति मेरा जो प्रेम है उसका प्रदर्शन हुआ, और उसके प्रदर्शन के फल स्वरूप मेरे को मेरे जो ब्रजवासी हैं, जो मुझे प्राण से भी प्रिय हैं, उनसे इतना दूर भेज दिया तो अभी जो है वे प्रदर्शन भी नहीं कर सकते, ब्रजवासियों के स्मरण में वे रो भी नहीं सकते, रोते भी हैं तो किसी कोना में दूर छिप करके वे रोते हैं। हाँ, जिसको एक समय श्री उद्धव जी ने देखा और उद्धव जी को उन्होंने कहा कि उद्धव ब्रज मोह से विसरत नाही, और उद्धव जी का चुनाव किया। गुरुदेव कहते थे क्योंकि यहाँ पर तो यशोदा के समकक्ष गोपियां हैं, राधा रानी के साथ गोपियां हैं, तो वे अपने हृदय का जो विचार है एक दूसरे से कह पाती हैं, और एक दूसरे के हृदय की जो विदीर्णता है, एक दूसरे के हृदय का जो दर्द है, ताप है, उसे समझ पाती हैं। लेकिन मथुरा में कृष्ण के साथ कोई नहीं है जिससे वे अपने हृदय की बात भी कह सके, इसीलिए उन्होंने क्या किया, श्री उद्धव जी का चुनाव किया, और उद्धव जी का चुनाव करते हुए उन्होंने उनको ब्रज में भेजा। और ब्रज में भेजने के समय भगवान ने श्री उद्धव जी की महिमा को गाया और उनको बताया कि उद्धव जी भगवान को कितने प्रिय हैं। भगवान ने कहा कि जितने तुम प्रिय हो उतने तो मेरे को मेरा बेटा यानी कि ब्रह्मा जी भी उतने प्रिय नहीं, जितने तुम प्रिय हो उतने तो मेरा एकात्म हरिहर, ये जो भोले बाबा है शिव जी, ये भी मुझे उतने प्रिय नहीं, जितने प्रिय तुम मुझे हो उतने प्रिय तो मुझे मेरा भाई श्री बलराम भी प्रिय नहीं, और जितने तुम प्रिय मुझे हो उतने तो मुझे मेरी पत्नी लक्ष्मी जी भी प्रिय नहीं, और जितने तुम मुझे प्रिय हो उतना तो मैं भी मुझे प्रिय नहीं जितने तुम मुझे प्रिय हो। और इस प्रकार से उद्धव जी को ब्रज में भेजा, और उद्धव जी ब्रज में गए तो ब्रज की जो छटा है ऊपर से देखने में तो लगता है कि बहुत सुंदर है, सब कुछ ऐसा ही चल रहा है, सब कुछ ठीक है, हाँ, लेकिन ब्रज के अंदर की क्या अवस्था है कि एक दिन श्री यशोदा मैया वे सुबह सुबह उठी, और सुबह सुबह उठ करके उन्होंने अपना पोटला को बांध लिया, और पोटला को बांध करके घर के द्वार के बाहर आकर के खड़े हो गई, और खड़ी रही बहुत देर तक, खड़ी रही मथुरा की ओर दृष्टि करके, मथुरा की ओर मुख करके बहुत देर तक खड़ी रही, जैसे सूर्य निकला और सूर्य का ताप बढ़ा तो सूर्य का ताप बढ़ने के कारण उनको सन स्ट्रोक हुआ और वे गिर गई मूर्छित होकर के। तब आसपास से गोपियां आई और गोपियों ने जल आदि छिड़क करके, जल आदि पिला करके उनको फिर से चेतन अवस्था किया। तो फिर गोपियों ने पूछा कि ये पोटला किस लिए बांधा है, कहने लगी कि मैं मथुरा जा रही हूं। कह रहे मथुरा किस लिए जाओगी, तो कहने लगी मथुरा जाकर के देवकी के महलों में ये झाड़ू और पोछे का मैं काम करूंगी। तो कहने लगी तुम तो ब्रज रानी हो,
तुम्हें क्या जरूरत है किसी के यहाँ जाकर के ये झाड़ू पोछा सफाई करना, ये कपड़ा धोना, ये सब कार्य करने की तुम्हें क्या आवश्यकता है। कह रहे कि उस महल में रहते हुए जब मैं झाड़ू पोछा सफाई आदि करूंगी तो किसी समय तो आते जाते ये जो काला कनवा है वो मेरे को ये लाला के द्वाला पर मेरी दृष्टि पड़ेगी, आते जाते कभी तो मुझे उस लाला का दर्शन होगा। इस प्रकार से जो अवस्था है विरहा में यशोदा मैया की अवस्था है। दूसरी ओर यशोदा मैया तो अपने हृदय की बात को कह देती, लेकिन नंद बाबा है, नंद बाबा पुरुष है, वे अपने हृदय की बात को कह भी नहीं पाते हैं। क्यों? क्योंकि यशोदा मैया इतना विरह में है, जिस दिन से कृष्ण अक्रूर जी आए और अक्रूर जी ने आकर के समाचार दिया, यशोदा मैया उसी दिन से रोते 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 वो लगभग अंधी हो गई। तो अगर नंद बाबा भी अपने हृदय की बात को अगर कहें तो यशोदा मैया को और दुख होगा, और शोक होगा, इस कारण से वे अपने हृदय की बात को कह भी नहीं पाते हैं। लेकिन उनका हृदय में क्या है, वे जैसे तैसे अपने प्राण को धारण किए हुए। प्राण धारण करने का कोई कारण नहीं है, क्योंकि प्राण कौन है, प्राण तो कृष्ण है, और कृष्ण चले गए, कृष्ण रूपी जब प्राण चले गए तो प्राण धारण करने का और कोई कारण नहीं है। लेकिन जैसे तैसे अपने प्राण को धारण किए, अपने हृदय की बात किसी को नहीं कह पाते। घर में रहते हैं तो घर में रहते हुए कृष्ण का स्मरण हो जाता है कि किस प्रकार मैया यशोदा ने कृष्ण को सुबह स्नान आदि करा करके, उनको नए नए पोशाक आदि पहना के, आंख में काजल लगा करके और उनके बालों को सुंदर रूप में संवार करके किस प्रकार से अभी नहलाया धुलाया तैयार किया, और उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक छोटे बछड़ा की पूंछ को पकड़ लिया जाकर के। बछड़ा जो है, जब पूंछ पकड़ी गई तो वो भयभीत होकर के भागा, और भयभीत होकर के जब भागा तो ये बच्चा का एक स्वभाव होता है कि बच्चा जब डरता है तो जिस चीज को पकड़े होता है वो उसको और कस करके पकड़ता है। कृष्ण ने क्या किया, ये बछड़ा की पूंछ को और जोर से पकड़ा, और जितनी जोर से कृष्ण बछड़ा की पूंछ को पकड़ते हैं वो बछड़ा उतना ही भयभीत होकर के उतना ही ज्यादा भागता है, और जितना ज्यादा बछड़ा भागता है कृष्ण भयभीत होकर के बछड़ा की पूंछ को और ज्यादा मजबूती से पकड़ना चाहते हैं और रो रहे हैं। जब ऐसा देखा तो नंद बाबा भाग करके गए और नंद बाबा ने कृष्ण को उठाया गोदी में। हाँ, देखा तो सारा ऊपर से नीचे तक जो है गाय के मल मूत्र में वे सन गए। हाँ, इस प्रकार से जब कृष्ण का स्मरण हुआ उनको तो प्राण जो है कंठ में आ गया, बस अभी शरीर छूटने ही वाला ऐसा प्रतीत होता है, लेकिन जैसे तैसे जो कंठ में प्राण है उसी कंठ में प्राण को लेकर के नंद बाबा अब घर में नहीं रह पा सकते, क्योंकि घर में क्या है, घर में कृष्ण की स्मृति होती है। तो यमुना पुलिन पर गए, यमुना पुलिन पर गए तो यमुना पुलिन पर भी वही कृष्ण का स्मरण हो रहा है। किस प्रकार से कृष्ण का स्मरण हो रहा है कि एक समय कृष्ण अपने गोप सखाओं के साथ खेल रहे हैं, और गोप सखाओं के साथ खेलते हुए कृष्ण हार गए, और जब हार गए कृष्ण, तो कृष्ण का हारने का क्या परिणाम था कि हार गए तो अब जिससे हारे हैं उस गोप सखा को अपनी पीठ पर ढोना होगा। तो कृष्ण को कहा कि तुम हार गए, तुम अभी मेरे को अपनी पीठ पर ढो। तो कृष्ण ने कहा नहीं नहीं नहीं, मैं तुम्हें अपनी पीठ पर नहीं ढो सकता हूं। तो उन्होंने पूछा क्यों नहीं ढो सकते तुम अपनी पीठ पर मुझे? कहने लगे क्योंकि मैं राजा का बेटा हूं, मैं राजकुमार हूं, मेरे बाबा कौन है, ब्रजराज है, मैं राजा का बेटा हूं, इसलिए मैं तुम्हें अपनी पीठ पर नहीं ढो सकता। तो उन्होंने सखाओं ने क्या कहा, कहने लगे ठीक है, अगर तुम राजा के बेटे हो और राजकुमार हो तो हमारे साथ क्या कर रहे हो, तुम खेल से बाहर बैठो, और जाकर के कहां खेलो, राजाओं के बेटों के साथ खेलो, जो राजकुमार है उन्हीं के साथ खेलो। अब कृष्ण को उन्होंने बाहर निकाल दिया खेल से, बाकी गोप सखा खेल रहे हैं, और बालक का स्वभाव है जब वो खेल में नहीं हो और बाकी सखा खेल रहे हो, बाकी मित्र खेल रहे हो, तो कृष्ण ने क्या किया, कृष्ण ने रोना प्रारंभ कर दिया। बाल लीला को करते हुए कृष्ण ने रोना प्रारंभ कर दिया, क्योंकि खेल से बाहर निकाल दिया गया, अपमानित होकर के और खेल में नहीं खिलाने के कारण वे बाहर बैठे, और बाहर बैठे बैठे रो रहे हैं। मधुमंगल ने कहा गोप सखा से, देखो रो रहा है। मधुमंगल का हृदय थोड़ा सा पिंगला, कहने लगा देखो रो रहा है, इसको खिला लो।
तो सखा ने कहा नहीं नहीं नहीं, पहले ये जो हरा है जब तक मुझे अपनी पीठ पर नहीं ढोएगा तब तक इसको दोबारा हम अपने साथ में नहीं खिलाएंगे। कृष्ण ने अपनी पराजय को स्वीकार किया और गोप सखा को अपने पीठ पर ढोया। उसके बाद फिर से कृष्ण ने खेलना प्रारंभ किया नंद बाबा को। फिर से कृष्ण की जब ये लीला स्मृति हुई, फिर से ये जब लीला को स्मरण किया तो नंद बाबा का जो प्राण है वो फिर से कंठ में आ गया, फिर से कंठ में आ गया। फिर वहां नहीं रुका गया, फिर वहां से भागे तो गिरिराज जी में गए। गिरिराज जी में भी इसी प्रकार से कृष्ण का स्मरण हुआ। वे एक जगह से दूसरी जगह जाते, दूसरी जगह से तीसरी जगह जाते, प्राण धारण करने का कोई कारण नहीं होने पर भी प्राण धारण किए हुए हैं। केवल एक ही कारण से प्राण धारण किया हुआ है, दूसरा कोई कारण नहीं, अपना कोई स्वार्थ नहीं, अपने किसी स्वार्थ के लिए प्राण धारण नहीं किया, केवल एक ही कारण से प्राण को धारण किया है, प्राण को छोड़ा नहीं। केवल एक ही कारण से प्राण को धारण किया हुआ है कि कृष्ण जाते समय जब जा रहे थे, अक्रूर जी जब उनको लेकर के गए तो कृष्ण ने सांत्वना देते हुए बाबा से कहा, बाबा चिंता की कोई बात नहीं, आप चिंता नहीं करो, परेशान नहीं हो, आज जा रहा हूं, कल कंस को मार डालूंगा और परसों वापिस आ जाऊंगा। परसों नहीं आया, बरसों नहीं आया, लेकिन कहकर के गया है कि मैं वापस आऊंगा तो एक दिन वापस आएगा, और जब वापस आएगा और अपने बाबा को जीवित नहीं देखेगा तो उसको कितना कष्ट होगा अपने बाबा के जीवित नहीं होने के कारण। इसी कारण, केवल यही एक कारण के कि कृष्ण को हमारे जीवित नहीं रहने पर, जीवित रहने की कोई इच्छा नहीं होने पर भी, पर लेकिन जीवित नहीं रहने पर कृष्ण को जो कष्ट होगा वो कष्ट भी कृष्ण को नहीं हो, केवल इसी कारण से जैसे तैसे नंद बाबा जो है अपने प्राण को धारण किया। हाँ, तो यहां पर जो वात्सल्य है, एक समय फरीदाबाद में मैं कथा सुना, शील भक्ति विज्ञान भारती महाराज जी वहां पर कथा सुना रहे थे और उन्होंने ये कथा को सुनाते हुए वात्सल्यता की तारतम्य को बताया कि वात्सल्य जो है किसका श्रेष्ठ। देखने में लगता है अक्रूर जी से नंद बाबा ने कहा भी कि मैं कोई पिता नहीं, मेरा मैं पिता होते हुए भी कृष्ण को प्रेम नहीं किया। अगर पिता किसी का होना सार्थक है तो वो दशरथ का पिता होना सार्थक है, वो प्रेम किए राम को। जैसे ही राम गए और राम के जाते ही उनका प्राण भी साथ में चला गया, वे प्राण को भी धारण नहीं किए, राम रूपी राम ही उनके प्राण है। राम जैसे ही अयोध्या से गए दशरथ का प्राण भी चला गया। तो ऐसा देखने में लगता है कि जैसे दशरथ जी का जो प्रेम है, वात्सल्यता है, वो नंद बाबा के जो प्रेम है, वात्सल्यता है, उससे श्रेष्ठ है। लेकिन श्रील भक्ति विज्ञान भारती महाराज जी ने बड़ा सुंदर तरीके से ये वात्सल्यता के तारतम्य को बताया उन्होंने, और उन्होंने कहा कि देखने में लग रहा है कि दशरथ का जो प्रेम है, वात्सल्य प्रेम है, वो श्रेष्ठ है, लेकिन दशरथ का वात्सल्य प्रेम से श्रेष्ठ किसका प्रेम श्रेष्ठ है? वसुदेव जी का। और वसुदेव जी से भी जो श्रेष्ठ है वो नंद बाबा का प्रेम श्रेष्ठ है। क्यों? दशरथ का प्रेम, इतना प्रेम, आज तक जगत में कितने पिता ऐसे हैं कि पुत्र के जाने पर अभी पुत्र का शरीर नहीं छूटा, पुत्र केवल वन को गए, कुछ समय के लिए पिता से दूर हुए तो उतने समय के लिए जो दूर हुए उसी के कारण, उसी विरह ताप में प्राण छूट जाए, ऐसे पिता नहीं होते। लेकिन दशरथ जी का इतना प्रेम होते हुए भी उस प्रेम में कारण है। क्या कारण है? कि जो रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाई। रघुकुल, रघु कौन है? रघु इनके पूर्वज है, हाँ, रघु के पुत्र, अज के पुत्र है दशरथ, हाँ, इनके पूर्वज है ये रघु। तो ये रघु के कारण इनका कुल को क्या नाम है? इनके कुल का नाम है रघुकुल। और रघुकुल रीति क्या है? रघुकुल रीति ये है कि एक बार अगर वचन दिया तो उसको प्राण देकर भी क्या करना है? उस वचन को निभाना है। प्राण जाए पर वचन ना जाए। तो दशरथ जी ने क्या करा? दशरथ जी ने राम को प्रेम तो करते हैं, लेकिन राम को जितना प्रेम करते हैं उससे ज्यादा भी प्रेम किसको करते हैं? अपने ये रघुकुल की मर्यादा को। राम को तो खूब प्रेम करते हैं, लेकिन राम से भी ज्यादा प्रेम करते हैं रघुकुल की मर्यादा को। क्योंकि राम जब वन में जा रहे हैं तो उन्होंने क्या करा? उन्होंने जो केकई को वचन दिया उस वचन को निर्वाया।
उस वचन को निभाया। राम को रोकने के लिए राम वन में नहीं जाए, राम को कष्ट नहीं हो, राम 14 वर्ष को वन में सन्यासी के जैसे दर दर नहीं भटके, उस कष्ट को खत्म करने के लिए भी उन्होंने अपने वचन को त्यागा नहीं। उस कष्ट को भी स्वीकार करके, राम के उस कष्ट को भी स्वीकार करके क्या किया उन्होंने, उन्होंने अपने वचन को निभाया। यानी कि राम से भी ज्यादा किसके महत्व है, उनके वचन का महत्व है। लेकिन दूसरी ओर देखें, इनसे श्रेष्ठ किसका वात्सल्य है? उन्होंने प्राण तो दिया, दशरथ जी ने प्राण तो दे दिया, लेकिन अपना वचन नहीं तोड़ा। वचन को श्रेष्ठ, वचन को ज्यादा महत्व दिया राम से। लेकिन दूसरी ओर अगर हम देखते हैं वसुदेव जी को, तो वसुदेव जी ने भी वचन दिया था कंस को कि मेरा जो भी संतान होगी मैं क्या करूंगा, मैं उस संतान को ला करके आपको दे दूंगा। और उन्होंने उस वचन को निभाया। जब तक 6 पुत्र हुए, एक के बाद उन्होंने एक के बाद एक पुत्र को ला करके कंस को दे दिया। लेकिन जब कृष्ण की बारी आई, जब कृष्ण आए, तो उन्होंने अपने वचन को तोड़ दिया। 6 पुत्रों को दे दिया, लेकिन जब कृष्ण आए और कृष्ण को देखा, कृष्ण को स्पर्श किया, कृष्ण के मुखमंडल को दर्शन किया, तब उन्होंने हृदय में विचार बना लिया कि इसको मैं कंस को नहीं दूंगा। इसने कृष्ण ज्यादा प्रिय है अपने वचन से भी, दशरथ को अपना वचन प्रिय है, हाँ राम से भी। लेकिन यहां पर क्या है, यहां वसुदेव जी के साथ ये उनको कृष्ण ज्यादा प्रिय है अपने वचन से भी, इसलिए इनका वसुदेव जी का जो प्रेम है वो क्या है, वो श्रेष्ठ है। और दूसरी ओर नंद बाबा का जो प्रेम है, नंद बाबा का जो वात्सल्य, वो सर्वश्रेष्ठ है, क्योंकि उनका तो प्राण ही, वचन ही सब कुछ कौन है, सब कुछ कृष्ण है, कृष्ण की प्रसन्नता ही सब कुछ है। उसके लिए उनको कितना भी कष्ट हो, प्राण धारण करने की इच्छा हो या नहीं हो, तब पर भी वे क्या करेंगे, वही कार्य को करेंगे, वही क्रिया को करेंगे। अपनी कोई इच्छा नहीं, अपनी कोई अभिलाषा नहीं, केवल किस क्रिया को करेंगे, जिस क्रिया से कृष्ण सुखी हो, केवल कृष्ण के सुखी होने की क्रिया को ही ये नंद बाबा करते हैं। इसलिए जो नंद बाबा का जो वात्सल्य प्रेम है, ये सबसे श्रेष्ठ है, ये सर्वश्रेष्ठ है। और दूसरी ओर देखें, गुरुदेव एक बात और बोलते थे, विशेषकर कि जिस समय गए श्री उद्धव जी, और जब पहुंचे श्री उद्धव क्यारी पर, उद्धव क्यारी में गोपियां हैं, गोपियां जो हैं अपने अपने घरों से चल करके आई, जब कृष्ण को अक्रूर जी ले जाने लगे, और अक्रूर जी जब ले गए तो अक्रूर जी के पीछे पीछे गोपियां केवल उद्धव क्यारी तक आई, और उद्धव क्यारी के बाद ना कृष्ण के साथ आगे गई और ना वे अपने घर को लौटी, वहीं उद्धव क्यारी में ही रह गई। और उद्धव क्यारी में रह करके जो गुरुदेव एक विशेष बात को बताते थे कि किस प्रकार से चंद्रावली पक्ष की एक सखी एक दिन आई श्रीमती राधा रानी के सखियों के पास, और उन सखियों से कहा कि रात हमारी सखी जो है श्री चंद्रावली, उन्होंने क्या किया, रात को स्वप्न में कृष्ण को देखा और उन्होंने कृष्ण के सर्वांग को दर्शन किया। क्या किया, कृष्ण के सर्वांग को दर्शन किया। लेकिन दूसरी ओर राधा रानी की सखी ने क्या कहा, राधा रानी की सखी कुछ कहे उससे पहले श्रीमती राधा रानी ने कहा कि ये जो चंद्रावली है ये बड़ी सौभाग्यशाली है, बड़ी सौभाग्यशाली, कितनी सौभाग्यशाली है, क्योंकि इसको नींद आई और नींद में इसको स्वप्न आया, और स्वप्न में क्या किया, इसने साक्षात श्याम सुंदर को दर्शन किया। क्योंकि गुरु को और भगवान को स्वप्न में दर्शन करना साक्षात दर्शन करना है, गुरु को और भगवान को स्वप्न में दर्शन करना ये साक्षात दर्शन करना है। और गुरु और भगवान और वैष्णव जन जो है स्वप्न में आकर के कोई आदेश देते हैं तो ये साक्षात आदेश है। जितने भी भक्तों को आदेश हुआ, आप लोग अगर कथा को सुनेंगे तो जो कथाएं सुनेंगे, स्वप्न आदेश सारे भक्तों को हुआ, भगवान ने भी स्वप्न आदेश दिया, गुरु वर्गों ने भी स्वप्न आदेश दिया। तो राधा रानी ने कहा कि वो बड़ी सौभाग्यशाली है, उसने कृष्ण को पूर्णांग उनको दर्शन किया, नख से शिखा तक उन्होंने दर्शन किया। क्योंकि जिस दिन से कृष्ण गए
हमारी तो उस दिन से आंखें ही बंद नहीं, नींद ही नहीं आई। अब नींद नहीं आए तो स्वप्न कहां से आए? नींद में तो स्वप्न आएगा, नींद नहीं आई तो स्वप्न नहीं आया, और स्वप्न नहीं आया तो स्वप्न में भी कृष्ण दर्शन कैसे हो? और ये तो चंद्रावली है कि ये बड़ी सौभाग्यशाली है कि ये तो श्याम सुंदर को नख से शिखा तक दर्शन करने लगती है, लेकिन हमारी तो स्थिति ऐसी है कि हमारी स्थिति अगर श्याम सुंदर की आंखों पर लग जाए तो केवल आंखों को ही निहारती रहती है, उनका किसी और अंग का दर्शन नहीं होता। आंखें कहां टिक जाती हैं? केवल आंखों पर, उनकी आंखों पर रह जाती हैं, उनकी आंखों को छोड़ करके और कहीं जाती ही नहीं है, उनके अंग का किसी और अंग का दर्शन नहीं होता। ये चंद्रावली जो है ये बहुत सौभाग्यशाली है। इस प्रकार का जो विरह ताप है गौओं के बीच में भी, जो गायें हैं उनके बीच में भी, जिस दिन से श्याम सुंदर गए उस दिन से बछड़ों को दूध नहीं पिलाया, दूध नहीं दिया, जिस दिन से श्याम सुंदर गए उस दिन से खाया नहीं, कुछ नहीं खाया, सखाओं ने खेलना छोड़ दिया, ब्रजवासियों के घरों में जो चूल्हे नहीं जले, महाराज जी बड़ा सुंदर बताते हैं कि चूल्हे जलना तो दूर, ब्रजवासियों के चूल्हों में क्या हुआ, मकड़ियों ने जाला बना दिया। इस प्रकार का जो विरह है ये सुना रही है कौन? ये श्रीमती, ये रोहिणी मैया द्वारका में इसी कथा को सुना रही है। और इस कथा को कौन सुन रहे हैं? दरवाजा में पहरा देने के लिए जो श्री सुभद्रा जी को बिठाया गया, और सुभद्रा जी के पास ही बाद में आकर के कृष्ण और बलराम बैठ गए। सुभद्रा जी के बाएं हाथ पर आकर के कृष्ण बैठे और दाएं हाथ में आकर के श्री बलराम जी बैठे। जब उन्होंने ब्रजवासियों का ऐसा विरह को सुना, ब्रजवासियों के इस प्रकार के प्रेम और सेवा और समर्पण को इस प्रकार से सुना तो उनको भी विरह ताप हुआ, और इतना विरह ताप हुआ कि उस विरह ताप में उनकी नाक गल गई, उनके हाथ गल गए, हाथ बैठ गए, बैठने का मतलब अंदर चले जाना, शरीर में अंदर चले जाना, उनके पैर गल गए, है ना। प्रभु जी बता रहे कि पैठा गांव जो है उसी में वो गुरुदेव उसकी लीला सुनाते थे, सुंदर लीला सुनाते थे। पैठा गांव में चंद्र सरोवर, गिरिराज जी की तलहटी में चंद्र सरोवर के पास ही एक बहुत सुंदर गांव है पैठा गांव, महाराज जी कथा सुनाएंगे किसी समय उसकी। ब्रजमंडल परिक्रमा में आप लोग आइए, वहां सुंदर सुंदर इन कथाओं का श्रवण मिलेगा आपको, और उन सुंदर लीला स्थलियों का दर्शन भी साथ साथ होगा भक्तों के अनुगत्य में, विशेषकर महाराज जी के अनुगत्य में। तो रोहिणी मैया ने जब इस प्रकार से सुनाया वे तीनों जो है स्तब्ध रह गए, और वे उनका जो है आंखें विस्मय से, उनकी आंखें फट गई, नाक गल गई, मुख खुल गया, आश्चर्य से मुख खुल गया, हाथ बैठ गए, हाथ गल गए, पैर गल गए। किस लिए? अपने जो ऐसे जो ब्रजवासी जो भक्त है उनके विरह में उनके लिए विलाप करते हुए, उनके लिए रोते हुए ये भगवान श्री कृष्ण ही ये जगन्नाथ जी बने हैं द्वारका में। कौन से है? द्वारकेश कृष्ण। लेकिन ये जो लीला दर्शन है, ये लीला दर्शन में किस भाव में है? ये ब्रज भाव में ये जगन्नाथ जी का दर्शन है। ये भाव कौन सा है? ये ब्रज भाव है। ब्रज भाव में भी कौन सा भाव है? ये विशेष भाव है, ब्रजवासियों की महिमा को स्थापित करने के लिए ये भगवान श्री कृष्ण ने ये जगन्नाथ जी के स्वरूप को, ताकि जगत में, सारे जगत में स्थापित हो कि किस प्रकार से ये जो भक्त लोग मुझे बड़े प्रिय हैं। भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि मैं तो अपने उस भक्त को भी नहीं छोड़ सकता जिसने जीवन में एक बार भी नाम लिया, लेकिन ये ब्रजवासी जो भक्त हैं इनकी विशेष महिमा है। हमारे गुरुदेव कहते थे कि बहुत प्रकार के भक्त हुए, कितने प्रकार के भक्त हुए। वृद्ध भागवत अमृत में श्रील सनातन गोस्वामी पाद जी ने ये भक्ति के तारतम्य को बड़ा सुंदर रूप में मिश्रित भक्ति से, कर्म मिश्रा भक्ति, ज्ञान मिश्रा भक्ति, शुद्ध भक्ति, प्रेमी भक्त, प्रेम पर प्रेम आतु, ये सब भक्तों का बड़ा सुंदर सुंदर रूप में उन्होंने बताया है। लेकिन ये जो भक्त हैं ये भक्त कैसे हैं? ये भक्त ऐसे हैं जिनका ऋण कृष्ण ने माना, जिनके ऋणी है कृष्ण। कृष्ण किसी के ऋणी नहीं है, कृष्ण का सबके ऊपर ऋण है। लेकिन ये जो ब्रजवासी भक्त है, विशेषकर जो गोपियां हैं, इनके जो है ऋण को भगवान श्री कृष्ण ने स्वीकार किया। केवल ऋण को स्वीकार नहीं किया, अगर किसी के ऋण को स्वीकार किया तो ये ब्रज गोपियों के ऋण को स्वीकार किया, और ऋण को स्वीकार नहीं किया केवल, कि साथ में ये भी कहा कि तुम्हारा ऐसा ऋण है
कि मुझे अगर ब्रह्मा जी जैसी आयु भी मिले और ब्रह्मा जी जैसी आयु लेकर भी मैं तुम्हारी सेवा करूं तब भी मैं तुम्हारे ऋण से उऋण नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि जब भी मैं तुम्हें कुछ मांगने के लिए कहता हूं, तुम्हारे इस प्रेम सेवा और समर्पण के बदले जब भी तुमसे कुछ मांगने के लिए कहता हूं तो तुम बदले में केवल मेरा सुख मेरी प्रीति ही मांगती हो, इसलिए मैं तुम्हारे ऋण से कभी भी मैं उऋण नहीं हो सकता। ये जगन्नाथ जी का जो स्वरूप है, जगन्नाथ जी का जो इस रूप में प्राकट्य है, ये किसके लिए है? ये अपने ब्रजवासी भक्तों की महिमा को स्थापित करने के लिए, और ब्रजवासी जो भक्त हैं, ब्रज के जो भक्त हैं, उनके लिए विलाप करते हुए ये भगवान श्री कृष्ण का जगन्नाथ जी के रूप में गया। और जब इस प्रकार का जब रूप प्रकट हुआ तो श्री नारद जी ने दर्शन किया, और श्री नारद जी ने दर्शन करते हुए श्री नारद जी ने प्रार्थना की कि प्रभु आपका जो ये विशेष रूप है इससे जगत वंचित ना हो, और कलयुग में विशेष कृपा करके आप अपने इस रूप को ये जगत में प्रकाशित करें। और नारद जी की उसी प्रार्थना को स्वीकार करते हुए जैसा महाराज जी ने बताया, ये श्री जगन्नाथ जी, बलदेव जी और सुभद्रा जी, ये श्री जगन्नाथपुरी धाम में इसी स्थान पर यहाँ पर प्रकट हुए। वांछा कल्पतरुभश्च कृपा सिंधुभ्यो च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो। जय जगन्नाथ प्रभु की, हरे कृष्णा। हाँ, आप लोगों ने श्री राधानाथ प्रभु जी से बहुत बढ़िया कथा सुनी, कैसे कृष्ण स्वयं कैसे ब्रज का विरह को श्रवण करते करते, अपना ब्रज की कथा सुनते सुनते कृष्ण स्वयं ये जगन्नाथ जी का रूप धारण किया है। इसलिए ये जो विग्रह हैं, हाँ, ये जो विग्रह हैं, ये प्रेममय विग्रह है। प्रभु जी बहुत अच्छी बात बताए, भक्त तो भगवान के लिए रोते हैं, लेकिन भगवान भक्त के लिए रो रहे हैं, भगवान भक्त के लिए जो विग्रह रो रहे हैं। इसलिए श्री चैतन्य महाप्रभु जो भाव को वो गोलोक वृंदावन में भी आस्वादन नहीं कर पाए, वो भाव को श्री जगन्नाथ पूरी गंभीरा में बैठी करके दर्शन किए। इसलिए कोई प्रश्न करते थे, महाप्रभु तो राधा भाव में भी भावित है, लेकिन ये जगन्नाथ जी को क्यों दर्शन करने के लिए जाते थे, और ये जगन्नाथ पुरी में क्यों आए? इसलिए कहते ये जो विग्रह हैं, अभी आप श्रवण कर रहे थे ना, ये विग्रह राधा रानी की विरह, गोपियों की विरह को याद करते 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 ये ठाकुर जी ये द्रवीभूत हो गए। इसलिए राधाना प्रभु बहुत अच्छे तरह से उन्होंने ब्रज की बड़ी प्यारी प्यारी कथा सुनाई। उन्होंने ये कथा गुरु जी का भी बहुत पहले गुरुजी से हम सब बात सुनते थे, जब गुरुजी मथुरा में क्लास देते थे ना, भागवत कथा होती थी, तो गुरुजी ये सब बात को मथुरा में बड़े सुंदर रूप में बोलते थे। इसलिए प्रभु जी एकदम गुरुजी को याद दिला दिया, गुरुजी को उन्होंने हमें याद दिला दी। बोले श्री जगन्नाथ महाप्रभु की। और एक कथा हम सुनेंगे, अभी हम लिसनिंग अनदर सम पास टाइम व्हाई जगन्नाथ बिकेम लाइक दिस डेटी, सो नाउ to give one kirtan, then you can listen. Okay, please. Hare Krishna, tomorrow you're going to take darshan of Alarnath. Okay? And after, like this, Mangalarti, after your own Anik, after Anik, you'll go to darshan of Alarnath, and also Pentapur, where Rai Ramananda took birth, and they are Sikhi Maiti and Sri Madhavi Devi. They are no, Mahaprabhu, they are some special devotees. They are took birth. Tomorrow you will go to take darshan after Mangalarti. Okay? Bala Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna, Hare Hare.
कारण बताते हैं जगन्नाथ जी ऐसे क्यों हुए हैं। और जो तीसरा कारण है ना, जिसको गुरुदेव सुन करके इतने प्रसन्न हुए, कहते ये जो कथा है
जगन्नाथ जी की कोई बहुत पुरानी ग्रंथ में ये कथा उपलब्ध हुई है, जिसको श्रील गौरव गोविंद महाराज जो कथा को सुनाया करते थे। इसलिए जिस कथा को सुन करके गुरुदेव एकदम हृदय उनके प्रेम में गदगद हो गया, बोले ये तो मेरी हृदय की बात है, ये मेरी, क्योंकि हमारे गुरुदेव विशेष करके ब्रज की कथा को बड़ी सुंदर सुंदर ब्रज कथा सुनाया करते थे। अभी प्रभु ने जो कथा प्रभु जी ने सुनाया है, गुरुदेव बड़े खुश हो गए। इसका तीसरा कारण बताए, एक समय कृष्ण जब द्वारका में रहते थे, अभी उन्होंने ब्रज की चिंता करते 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 ब्रजवासियों की प्रेम की कथा सुनते सुनते और उनकी प्रेम की बात को स्मरण करते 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 एक दिन कृष्ण द्वारका में बेहोश हो गए। जब बेहोश हो गए, इतने में श्री नारद जी आए। जब श्री नारद जी आए, बोले नारद जी देखो कृष्ण तो बेहोश हो गए, कृष्ण बेहोश हो गए, इसलिए आप कीर्तन करो, कीर्तन करोगे तो कृष्ण का होश आएगा। तब कृष्ण ने कहा, देखो नारद जी ने कहा, देखो मैं तो कीर्तन कर सकता हूं, लेकिन जब कृष्ण का होश आएगा ना, फिर कृष्ण ये द्वारका में नहीं रहेंगे, फिर तो कृष्ण द्वारका छोड़ करके वृंदावन चले जाएंगे, हैं? छोड़ करके ब्रज चले जाएंगे। हरे कृष्ण, हरि बोल, हरे कृष्ण। अच्छा महाराज बुला कर ले आओ, तो वहां से बुला कर ले आओ, महाराज बुला कर ले, दो मिनट के लिए आ जाए, देखो महाराज आएंगे। हरे कृष्ण, हरि बोल, ठीक ठीक ठीक, हरे हरे कृष्ण। आज सवेरे मिले थे महाराज जी, आज सवेरे मिले थे, एक साथ में कथा किया, और सार्व पटाचार्य सर्व भट्टाचार्य के भवन में हम लोग वहीं पर मिल करके कथा किया था। हाँ महाराज जी, इधर आ जाओ, बन महाराज की, महाराज जी धन्यवाद, चले बस हरे कृष्ण हरि बोल, हरे कृष्ण। हाँ बैठ जाओ, बैठ जाओ, हरे कृष्ण। महाराज जी हम जगन्नाथ जी कथा सुना रहे थे, प्रभु जी भी सुनाए, मैंने भी सुनाए, हम लोग भी सुनाए, आप अपने कथा सुन लेंगे। अरे वही चक्रतीर्थ जगन्नाथ जी, जगन्नाथ सब सुने दी, पूरा सुने दी। हरे कृष्ण, बोले जय जगन्नाथ महाप्रभु की, बोले श्री सुदर्शन चक्र की, बोले श्री सुभद्रा देवी की, हरे कृष्ण। वहां पर हम राधानाथ प्रभु जी एक कथा सुना दी, मैंने थोड़ी सी कथा सुना दी, और एक कथा मैं सुना रहा, पांच मिनट सुना था, थोड़ा मैंने बंद, राधा गांधी इधर आ जाओ, अपने कल की महाराज अलरनाथ जी ना, हमारा अलरनाथ जी भास्कर से, हाँ जो आप गुरुदेव को दर्शन करके चले जाओ, वो बना जल्दी। हाँ क्या चकाचक बना, चाबी कहाँ जानते हो क्या? किचन घर के चाबी जो है, जहाँ पर नमक रखते हैं ना पुजारी, वहीं पर नीचे रखा है, उसको पुजारी अकेले कैसे जाएगी, बोली जाएगी रास्ता। अरे कल और चले आप, चले चले अरे चले जाओ सर, एक को का और था, अरे हमारे कुकर तो जो आता है नहीं, रात को आता है, नहीं दिन में आता है, रात को भी नहीं आता, नहीं। तो उसको क्यों लाए, अरे दिनों आए नहीं ना, फिर दिनों आने के जब चलने लगे तो बोले मैं जाऊंगा, पागल तो है, तब नहीं आता ना, पागल आए नहीं, क्या करें,
नटखट करते रहते। हरे कृष्ण, बोले जगन्नाथ महाप्रभु की जय। I am telling one past time how जगन्नाथ manifested। महाराज already tell so many कथा, you know। हरे कृष्ण, you have headphone? अपने कथा सुने? हाँ, प्रभु जी बहुत बढ़िया कथा सुने। प्रभु तो एकदम गजब कर दिए प्रभु। हरे कृष्णा, प्रभु जी बहुत बढ़िया कथा सुनाया, एकदम गुरु जी की, गुरु जी की जो कथा सुनाया था अच्छे तरह से। हरे कृष्णा, हाँ, जिस समय श्री कभी ब्रज में कृष्ण चंद्र, कभी द्वारका में कृष्ण ब्रज की कथा स्मरण करते करते कृष्णा बेहोश हो गए। जब बेहोश हो गए इतने में श्री नारद जी आए। नारद जी को बोले आप थोड़ा कीर्तन करो, कृष्ण का होश आ जाए। नारद जी बोले देखो कृष्ण का होश तो आ जाएगी, लेकिन अगर कृष्ण का होश आए ना फिर कृष्ण और ये द्वारका में नहीं, कृष्ण चले जाएंगे वृंदावन में, क्योंकि वृंदावन ब्रजवासियों का जो प्रेम इतने शुद्ध प्रेम है उनको फिर कोई नहीं रोक सकता है। बोले फिर क्या किया जाएगा? बोले एक काम करो, एक व्यक्ति को ब्रज में भेजो और जाकर के ब्रजवासियों को बताए कृष्ण आ रहे हैं। फिर कृष्ण को जब होश आएगा फिर कृष्ण को किसी तरह से उनको ब्रज में लेकर के फिर भुला भटकते हुए फिर उनको द्वारका में ले आएंगे। बोले किसको भेजा जाए? बोले देखो श्री उद्धव जी को भेजा जाए। जब बोले उद्धव जी को भेजा जाए, उद्धव जी बोले मैं नहीं चलता हूं। बोले क्यों? बोले मैंने एक बार ब्रज में गया था, ये कृष्ण हमें भेजे थे। ब्रज में जाकर के मैंने ब्रजवासियों को कृष्ण विरह में कितने दुखी मैंने स्वयं देखा। जब से कृष्ण ब्रज छोड़ करके चले आए तब से गैया घास नहीं खाते हैं, बछड़े दूध नहीं पीते हैं, कोयल कुहूकती नहीं, मयूर केका नहीं करते, उनके घर में सबके सब मकोड़े जाल बना दिए। मैया यशोदा तो कृष्ण विरह में बेहोश होकर के पड़ी हुई, ब्रजवासी कोई नहीं खाते हैं, और जितने ब्रज की गोपियां हैं ये सब के सब कृष्ण विरह में गोपियां एकदम बेहोश में पड़ी हुई। और राधा रानी के तो होश नहीं था, राधा रानी की होश नहीं थी, राधा रानी की हमने ये स्थितियों को मैंने देखा और स्थितियों को देख करके मैंने प्रतिज्ञा करके आया हूं। क्या आया? मैं जरूर कृष्ण को ले करके ही आऊंगा। लेकिन जब मैं कृष्ण को ब्रजवासियों के दुख की बात बताए, कृष्ण तो ऊपर में थोड़ी सी रोए, कृष्ण थोड़ी सी ऊपर में तो रोए लेकिन फिर चुप हो जाते, फिर कृष्ण आना नहीं चाहते। इसलिए मैं अगर जाऊं ना फिर बताऊं जो कृष्ण आने वाले हैं, फिर मेरे को ब्रजवासी बोलेंगे देखो वही झूठे फिर आ गया, वो झूठा फिर आ गया, अभी तक तो कृष्ण को ला नहीं पाया, दो बार आ गया। बोले फिर किसको भेजा जाए? बोले श्री बलदेव प्रभु को भेजा जाए। बलदेव प्रभु बोले मेरी भी वही अवस्था है, मैं भी ब्रज में गया था, ब्रजवासियों को विरहों को देखा, फिर मेरी गोपियों को साथ में मैंने रास भी रचाया, सखाओं को साथ में खेला भी, लेकिन मैंने कृष्ण का जो गोपियां राधा रानी को और ब्रजवासी को पूर्ण रूप में मैंने उनको सांत्वना नहीं दे पाया, उनको सांत्वना। मैं भी कसम खा करके आया था कृष्ण को ले करके ही आऊंगा, लेकिन अभी तक मैंने कृष्ण को ले नहीं पाया। अगर मैं फिर दोबारा जाकर के बोलू ना कृष्ण आएगा, फिर क्या होगा? बोले देखो यही फिर झूठा आ गया, यही झूठा फिर आ गया, इसलिए मैं नहीं चलता हूं। अभी फिर कौन जाएगा? लास्ट में सुभद्रा देवी राजी हुई। बोले मैं जा सकती हूँ क्योंकि मैं स्त्री हूँ, गोपियां स्त्री है, एक स्त्री दूसरे स्त्री को साथ में आसानी से हिल मिल जाती है, इसलिए मैं जा करके ब्रजवासियों को मैं सांत्वना मैं दे सकता हूँ।
लेकिन हमारी भारतीय जो कल्चर है, कभी भी किसी स्त्री को अकेले कहीं बाहर जाने नहीं देते हैं। अकेले बाहर नहीं जा, और बहन बहन को कैसे अकेले जाने दे। तब श्री बलदेव प्रभु बोले, देखो ठीक है, अगर सुभद्रा जाएगी तो फिर मैं चलूंगा साथ में, मैं साथ में चलूंगा। एक काम करो, हम तीनों के लिए तीन रथ बनाओ। पहले बलदेव प्रभु बड़े भैया, पहले दाऊ भैया जाएंगे, फिर बहन सुभद्रा स्त्री है उनको हम बीच में रख लेंगे। फिर जब कृष्ण को होश आएगा फिर कृष्ण भी चलेंगे, सबसे पीछे कृष्ण चलेगा। इसलिए हम तीनों के लिए तीन रथ बनाओ। अब इनके लिए तीनों रथ बनाया गया। इतने में श्री नारद जी, बड़े सुंदर श्री नारद जी कीर्तन करते हैं, बोले जय जय राधा रमण हरि बोल, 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 हरि बोल हरि बोल, हरि कृष्ण तो एकदम वृंदावन के लिए कृष्ण दौड़ पड़े। जब दौड़ पड़े इतने में द्वारका वासियों ने कहा, कृष्ण हमें ये बात पता था तुम द्वारका के लिए भागोगे, इसलिए चिंता मत करो, हम तीनों चलेंगे। श्री बलदेव प्रभु, सुभद्रा और जगन्नाथ, कृष्ण बोले हम तीनों ही ब्रज में चलेंगे। हम तीनों के लिए तीन रथ बनाया गया। आप लोग रथ यात्रा टीवी में देखते होंगे, विदेशी लोग, हरे कृष्णा। इसलिए आप लोग टीवी में जगन्नाथ जी रथ यात्रा देखते होंगे। आप देखना जगन्नाथ जी कैसे चलते हैं, इकन लुक मी, हरे कृष्णा, इकन लुक टू मी, हाउ जगन्नाथ गोइंग। क्यों ऐसे क्यों चलते हैं? क्योंकि अभी जैसे शराब पीते हैं ना, जैसे शराब नशा में, देखना जैसे शराब नशा में ना, ऐसे जगन्नाथ जी अभी राधानाथ प्रभु बता रहे थे ना, बहुत अच्छी बात बता रहे थे। इसलिए भक्त तो भगवान के लिए रोते हैं, लेकिन भगवान भी भक्त के लिए रोते हैं। यहाँ पर जब कृष्ण स्वयं ब्रजवासियों का प्रेम रूपी वो नशा को पान किया, शराब को पान किया जगन्नाथ जी, इसलिए ब्रजवासियों का प्रेम में लुढ़कते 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 ऐसे करते करते से जगन्नाथ जी को चारी तरफ में कौन पकड़ते, बोले गोपियां पकड़ करके उनको रथ में उनको बैठाते हैं, और बैठा करके चलते हैं कहां पर, बोले वृंदावन चल रहे हैं। कदी जगन्नाथ जी की रथ यात्रा जब वृंदावन चल रहे थे, लेकिन उसी समय में श्रीमती राधा रानी कहती है, ललिते हे विशाखे, मैंने बड़े दिन तक कृष्ण, राधानाथ प्रभु बता रहे थे ना, बहुत अच्छी बात बता रहे थे। इसलिए कृष्ण बोल कर गए थे, मैं आज जा रहा हूँ, कंस को कल मार करके परसों आ जाऊंगा। इसलिए ब्रज में एक स्थान का नाम है सी परसु, मैं परसों आ जाऊंगा है। लेकिन परसों बोल करके परसों बीत गया, लेकिन तब भी कृष्ण नहीं आए। इसलिए राधा रानी कहते हैं, ललिते हे विशाखे, मैं इतने दिन तक इंतजार किया और मैं इंतजार नहीं कर सकते हूं। मैं आज कृष्ण विरह में अभी मैं प्राण त्याग कर रहा हूं, अभी मैं प्राण त्याग कर रही हूं। बोले देखो बन महाराज, वो सेवा कुंज में कथा सुनाते हैं,
हाँ, इसलिए बनवार सेवा को जब ये कथा सुनाते बनवार जी, इसलिए राधा रानी कहती है, देखो मैं जब ये शरीर छोड़ दूंगी ना, मेरे शरीर में जो पानी है, कृष्णा जहाँ पर जल विहार करते हैं, ये पानी को लेकर के वहीं पर छोड़ देना। जब कृष्णा जल विहार करेंगे, उनका शरीर को स्पर्श में करूंगी, मेरे शरीर में जो हवा है, कृष्णा जिस आंगन में खेलते हैं, वहीं पर मेरे हवा को लेकर छोड़ देना। मेरे शरीर में जब कृष्णा क्रीड़ा करेंगे, उनको शरीर में जब पंखा झुलाएंगे, हवा रूप में कृष्ण का शरीर में मैं सेवा करूंगी। कृष्ण जहाँ खेलते हैं, शरीर में जो मिट्टी है उसको उसी आंगन में रख लेना। कृष्ण जब खेलेंगे उनका चरण स्पर्श होएगा, हैं? इसलिए मेरे शरीर में जो पांच चीज है, हैं? खिति जल पाव गगन समीरा, कहती है इस पांच चीज को, मेरे शरीर में जो अग्नि उसको शीशा में दर्पण में उसको रख लेना। जब मैं कृष्ण जब अपना तस्वीर को देखेंगे, हैं? उसी समय कृष्ण की मैं सेवा करूंगी। अभी मैं प्राण को त्याग करने जा रहा हूँ, इतने में राधा रानी कृष्ण विरह में प्राण त्याग करने जा रही थी, इतने में श्री जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा रथ में बैठते हुए घर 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 शब्द करते हुए श्री अभी पहुंच गए। जब पहुंच गए, इतने में पता चल गया कृष्ण अभी ब्रज में कृष्ण आ गए हैं। ललिता विशाखा कहते, हे राधे अभी तो प्राण त्याग मत क्या करो, अभी तो प्राण त्याग मत करो, क्योंकि श्याम सुंदर आ ही गए, कृष्ण आ ही गए, अभी प्राण त्याग मत करो। राधा रानी सुनते ही बोले, श्याम सुंदर आ गए? बोले हाँ। बस राधा रानी जो प्राण त्याग करने जा रही थी, राधा रानी रुक गई। इतने में श्री कृष्ण जब वहां पर पहुंचे, बलदेव सुभद्रा जब वहां पर पहुंचे, राधा रानी की विरह को जब उनने दर्शन किया, राधा रानी की विरह को दर्शन करते हुए जगन्नाथ जी कृष्ण धीरे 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 द्रवीभूत होकर के, जो जगन्नाथ जी इतने बड़े बड़े आग हाथ ऐसे हो गया, बलदेव प्रभु का हाथ प्यार ऐसे हो गई, श्री सुभद्रा देवी ऐसे पूरा हो गई, उनका चक्र भी ऐसे हो गया। जब चक्र हो गया, इतने में श्री नारद जी वहां पर प्रकट हुए। नारद जी प्रकट होकर के बड़े प्रसन्न हो गए। प्रसन्न होकर के नारद जी बड़े सुंदर कीर्तन करते हैं, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। जब उन्होंने नारद जी कीर्तन की, इतने में धीरे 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 जगन्नाथ जी धीरे धीरे बलदेव प्रभु होश में आए, फिर वही कृष्ण बलदेव सुभद्रा रूप धारण किए। आज कृष्ण इतने प्रसन्न क्योंकि बड़े दिनों में ब्रजवासियों से मिले, राधा रानी से मिले। बोले नारद जी मेरे को मांगो, आज जो कुछ मांगोगे आज हम तुम्हें 100 देने के लिए तैयार हो, जो मन में मांग लो। बोले प्रभु आपका तो मैंने बहुत रूप दर्शन किया है, लेकिन ये जो रूप है ये रूप हमने कभी नहीं देखा। अब राधा रानी की विरह में, ब्रजवासियों को विरह में आपका ये जो दिव्य स्वरूप है, ये रूप हमने कभी नहीं देखा। अगर मुझे वर देना चाहते हो, आप इसी स्वरूप को लेकर के श्री जगन्नाथपुरी में नीलाचल क्षेत्र में वहीं पर इस मूर्ति को लेकर के आपकी पूजा होगी। कलयुग में जो व्यक्ति एक बार आपका ये स्वरूप को दर्शन करे और आपका प्रसाद को ग्रहण करे, जैसे वो व्यक्ति चिरकाल के लिए ये जन्म मृत्यु की चक्कर से मुक्त होकर के जैसे आपका धाम को प्राप्त करे, उन्होंने ये वर मांगे, तो जगन्नाथ जी प्रसन्न होकर के उनको आशीर्वाद दिए। तथास्तु, तथास्तु ऐसे ही हो। इसलिए ये जो जगन्नाथ जी का जो रूप है, इसलिए श्री चैतन्य महाप्रभु क्यों, अगर ये द्वारका का अगर ये ऐश्वर्य भाव हो तो अरे महाप्रभु क्यों जिस राधा जी की भाव को आस्वादन करना आते थे, महाप्रभु रोज जाकर के जगन्नाथ जी को दर्शन करते थे, क्यों दर्शन करते थे? महाप्रभु जिस कारणों को लेकर के आए, राधा जी की महिमा को प्रेम को आस्वादन करने के लिए जगन्नाथ जी उसी राधा जी ब्रज भाव में ही ये विभावित होकर के ये मूर्ति धारण किए हैं। इसलिए महाप्रभु रोज रोज जाकर के
जगन्नाथ जी को दर्शन करना और यहीं पर ये विप्रलंब स्थान है, श्री ब्रज श्री पुरी धाम से विप्रलंब स्थान है, इसलिए महाप्रभु अंतिम समय में गंभीरा में रह कर उसी विप्रलंब रस को आस्वादन करते थे। इसलिए प्रभुपाद जी वो कहते हैं, इसको कुरुक्षेत्र भी मानी जाती है, प्रभुपाद कहते हैं ये विप्रलंब स्थान होने का नाटक इसका सबसे महत्व है, इसलिए प्रभुपाद भी यहीं पर जन्म ग्रहण करते हैं श्री जगन्नाथपुरी में। इसलिए हर दृष्टिकोण से ये स्थान अत्यंत अत्यंत पवित्र है और यहीं पर ही तारु ब्रह्म यहीं पर आकर के रुके थे, इसलिए हमारे महाराज जी ने इसलिए यहीं पर उन्होंने अपना भजन कुटीर में हम लोग महाराज आपको ले जाएंगे, जहाँ पर गुरुदेव थे, जहाँ पर श्री गुरुदेव रह करके भजन करते थे और यहीं पर ही गुरुदेव अपना अप्रकट लीला को यहीं पर आविष्कार किया है, इसलिए ये स्थान अत्यंत पवित्र है। इसलिए हम लोग गुरु वैष्णव के अनुगत में आए और यहाँ प्रणाम करें और महाप्रभु का विप्रलंब रस का एक बूंद अगर आस्वादन हो तो हमारा जीवन धन्य हो जाएगा। प्लनिताई गौर प्रेमानंद हम लोग अभी अभी श्रीपाद सिद्धर महाराज जी के मुखार वृंद से जगन्नाथ जी के प्राकट लीला की हम लोग प्रकार श्रवण किया। बहुत सुंदर रूप में उन्होंने भावों के अभिव्यक्त की, विशेष करके विप्रलंब की एक विशेष वैशिष्ट इस जगन्नाथपुरी में दर्शन कराया। ये चैतन्य महाप्रभु किस प्रकार जगन्नाथ जी के रथ यात्रा के समय विप्रलंब भाव जाने राधा जी की विरह विप्रलंब की प्रकट करते थे, जिसमें चैतन्य महाप्रभु ही उसी कथा को कीर्तन करते थे सही से परा स्वरूप दामोदर जिस कीर्तन करते हैं सही तो परानाथ पाइनु जहां लगी मदन दहने छुरी गन। अर्थात तात्पर्य ये सुदीर्घ विप्रलंब के पश्चात जब प्रिया प्रियतम लावण बिलावित जब मिलते हैं तब उस समय हृदय में कैसे भाव उद्गार होता है व्यक्त होता है, उसी के लक्षित चैतन्य महाप्रभु रथ यात्रा के समय ये व्यक्त किया। इसलिए भक्ति रख सिद्धर गोस्वामी महाराज उन्होंने ये कुरुक्षेत्र प्रसंग वर्णन करते हुए उन्हें कहा, सुंदर एक मार्मिक कथा को उन्होंने प्रकाशित किया। उन्होंने ये कहा, यद्यपि सुखदेव गोस्वामी पाद श्रीमद् भागवत में दशम स्कंध में 47 अध्याय में जो विप्रलंब की भाव अर्थात राधा जी की दिव्य उन्माद दशा की कथा वर्णन किया जिसको भ्रमर गीत नाम से परिचित है, किंतु जब हम निगुण रूप में शास्त्र की तात्पर्य और राधा जी की उसकी सज्जा ब्रजवास के विरह की कथा हम श्रवण करते हैं तो वह कुरुक्षेत्र की जो भाव अतीव गोपनीयता है, वो जो विप्रलंब उसके अभिव्यक्ति करना संभव नहीं, क्योंकि कुरुक्षेत्र मिलन में जो विरह में जो मिलन की जो विशेष तात्पर्य ये हमारे गोस्वामी पद के एक अभिनव अवदान कहा गया, क्योंकि मिलन में विरह और विरह में मिलन ये दोनों की एक विशेष वैशिष्ट हमारे चैतन्य महाप्रभु के अवदान कहा जाता है। रसशास्त्र में जी मिलन में कैसे विरह होता है ये पूर्वाचार्य ने नहीं दिखाया, हमारे चैतन्य महाप्रभु इसी वस्तु के जो है उद्गार किया व्यक्त किया जी मिलन में कैसे विरह उत्पन्न होता है।
जिससे राय रमानंद महापुरुष ने क्या कहा, ना सो रमन ना हम रमणी दोहो पेशल एकल जानी, हम रमन है कि रमणीय ना दोनों एक ही साथ मिलन मिल करके एक ही, ना सो रमन ना हम रमणी दोहो पेशल एकल जानी। ये विप्रलंब में ऐसे मिलन और मिलन में विरह की एक स्थिति हो जाता है, क्यों ये समस्त जो है बहुत दुर्लभ वस्तु है, सबके समझ में भी नहीं आएगा, क्योंकि जब तक हम रसशास्त्र की राजशास्त्र में गंभीर में नहीं जाए ये वस्तु का हम समझ नहीं पाएंगे। जिससे समुद्र की समुद्र में जितने गोता लगाओगे, जितने गहर में जाओगे, गंभीर में जाओगे है? और अनेक प्रकार जो है मुनि मुक्ता आपके प्राप्ति होगा। ये जो जितने बड़े गोताखोर होता है, गोताखोर माने जो रत्न के ढूंढता है समुद्र के अंदर गर्भ में जाकर के, जो जितने एक्सपर्ट होता है वो उतना ही गहर में जाकर के मुनि मुक्ता के जो है वो संग्रह करता है। उसी प्रकार ये प्रेम रूपी महासमुद्र में रसिक वैष्णव जो है उसकी गोता लगाते हैं, वह अनेक दिव्य वस्तु को प्राप्त करते हैं। यही विशेषता है भजन की, यही तात्पर्य है। 10 साल 20 साल 25 साल भजन की तात्पर्य क्या है, हम अंदर में प्रवेश करें। यही भक्ति रक्त सिद्धार्थ गोस्वामी महाराज एक आर्टिकल में यही लिखा, मैं उनकी कथा आप लोग के निकट में कर रहा हूं, शायद सभी के समझ में नहीं आएगा, तथापि समझ में नहीं भी आ जाए एक दिन समझ में आ जाएगा। जैसे आज मैंने भी कहा था, साहू भट्टाचार्य संघ महाप्रभु की कहने लगे, प्रभु आप दक्षिण देश में जा रहे हैं, आपके योग्य पात्र राय रमानंद उससे मिले। जब राय रमानंद हम लोग के सभा में होते थे, पंडितों के सभा में होते थे, राय रमानंद के गोपियों की चर्चा करते थे और गोपियों की स्त्री की कथा सुन करके हम लोग हंसी मजाक करते थे। ये स्त्रियों की बात और पुरुष स्त्रियों की कथा क्यों बोलते हैं, किंतु प्रभु आज आपकी कृपा से हम आज समझ रहे हैं ये राय रमानंद कैसे एक रसिक महावैष्णव, क्योंकि जब तक भगवान की कृपा हमारे ऊपर वर्षित नहीं हो इस कथा को हम अनुभव कर नहीं पाएंगे। ईश्वरेर कृपालेस हय तो जहारे ईश्वर तत्व से जानी बनी चतवारी, ईश्वर के भगवान की कृपा किसी के ऊपर हो तब यही वस्तु के वो धीरे धीरे अनुभव कर पाएंगे। यही जो रथ यात्रा की विशेष प्रसंग उसमें भी उन्होंने बताया गया जे कुरुक्षेत्र मिलन ई रथ यात्रा की प्रसंग जिसमें कृष्णदास कविराज गोस्वामी चैतन्य चरितामृत में मध्य लीला एकादश अध्याय से लेकर के 14 अध्याय तक, माने 14 परिच्छेद तक, मध्य लीला एकादश 11 चैप्टर 2 14 चैप्टर उन्होंने इस प्रसंग के सुंदर रूप में वर्णन किया। यही गौड़ीय वैष्णव के जय हृदय से रूप माना, क्योंकि इसके जब तक हम अध्ययन नहीं करेंगे, जिसका आलोचना नहीं करेंगे, हम वास्तव रूप में ये जगन्नाथपुरी के जो विप्रलंब जो भाव, विप्रलंब किसको कहते हैं, विप्रलंब की वैशिष्ट क्या है, हम क्या समझ पाएंगे। जगन्नाथ जी के कथा हम श्रवण किया, कैसे जगन्नाथ जी प्रकट हुए, कैसे कृष्ण राधा जी के विरह में कैसे तड़प रहे, जिसकी कथा प्रसंग शिल रूप गोस्वामी पाद ललित माधव ग्रंथ में अतीब सुंदर रूप में वर्णन किया गया। जिस कथा को श्रवण करने के लिए पंडित समाज में, विशेषकर जहां पर राय रमानंद महाधुरंधर महापंडित राय रमानंद स्वरूप दामोदर सर्व भट्टाचार्य या तो नित्यानंद प्रभु अद्वैत आचार्य बड़े बड़े विद्वान आकर के वहीं पर बैठते थे और उस कथा को जो है रसमाधुर्य कथा को जो है व्यक्त करते थे,
और स्वयं रूप गोस्वामी पाद एक एक अपने ललित माधव नाटक विदव माधव नाटक की इसी की जो है व्याख्या भी करते थे। जिस कथा को सुन करके ये समस्त स्वरूप दामोदर राय रमानंद आदि रसिक आचार्य प्रसन्न होते थे। जब वास्तव क्या चीज है, ये रस क्या है, मैंने अभी कहा ना समुद्र के गहर में गभीर में जितने गोता लगाओगे वह समस्त मणि मुक्त आपको प्राप्त होगा। छोटी सी कथा प्रसंग मैं बताता हूं, ये कुरुक्षेत्र के प्रसंग सूर्य ग्रहण के समय जो आप कृष्ण द्वारिकापुरी से कुरुक्षेत्र पधारे, समंत पंचक, कहां समंत पंचक वो स्थान था कुरुक्षेत्र समंत पंचक, और स्वयं कृष्ण जो पधारने लगे देश विदेश से बहुत दूर दूर से संत महात्मा भी सब एकत्रित हुए और कृष्ण आ रहे कहां द्वारिका से कुरुक्षेत्र, और इस कथा वो आग के भांति सर्वत्र जल्दी जल्दी ही फैल गया। और उस समय ब्रजवासी भी आने लगे कृष्ण दर्शन के लिए उत्कंठित होकर, जय जो राधा आदि गोपियां विरह में जो तड़प रही थी और वो समस्त गोपियां भी और ब्रजवासी लोग कृष्ण दर्शन की लालसा से चल करके आ रही हैं, कहां वृंदावन से कुरुक्षेत्र है, और हस्तिनापुर से भी हस्तिनापुरवासी युधिष्ठिर भीम और जो नकुल सहदेव द्रौपदी कुंती आदि ये सब भी पधारने लगे है, और व्रत से मां यशोदा नंद महाराज सुबल श्रीदाम आदि ये समस्त ब्रजवासी लोग जिस कृष्ण दर्शन के लिए जो तड़प रहे थे। अभी अभी कथा सुना ना, ये बलदेव के पहले तो उद्धव के भेजा शायद प्रभु ने बताया है, ये कृष्ण शांतिपुरी मुनि के आश्रम के आने के पश्चात कृष्ण विरह में तड़पने लगे, तब कृष्ण उद्धव को भेजा कच्छप धंग बजे सुमंग प्रतिना प्रतिभा मत व्योनांग उपिनांग मत संदेश कई विमर्श, संग भगवान कृष्ण उद्धव के भेजा ब्रज में ब्रजवासियों की संतना देने लगे, किंतु उस उद्धव के मिशन फेल हो गया, उद्धव संतना देने लगा। पर इसके पश्चात काल क्रम से जो है कृष्ण मथुरा छोड़कर के द्वारकापुरी में गए, द्वारकापुरी में रहने भी लगे, और द्वारकापुरी में रह करके कृष्ण दिवारात्र वही ब्रजवासियों के चिंतन करने लगे। अकेला जब बैठते हैं कृष्ण रोते हैं, राजकार्य में दिवा भाग में राजकार्य में तो कृष्ण व्यस्त रहते हैं, दिन के समय कृष्ण राजकार्य परिचालन में व्यस्त रहते हैं, किंतु रात्रि काल में कृष्ण जब एकांत बैठते हैं तो कृष्ण केवल रोते हैं। किस लिए रोते हैं, दरगाह में कोई जाने वाला नहीं है, यहां तक भी नहीं है, कृष्ण रात्रि काल में जब रुक्मिणी सत्यभामा आदि ऐसे पटरानियों की शयन कक्ष में जब शयन करते हैं और उस समय शयन करते करते हे राधे हे ललिते हे विशेषे ऐसे करके रोते हैं। क्यों रोते हैं, कभी कभी सत्यभामा के आलिंगन करके कृष्ण कहते हैं हे राधे तुम क्यों रो रही हो, मैं आ रहा हूं जल्दी आई गया मानो, ऐसा कहते हैं। कभी रुक्मिणी को पकड़ करके कहते हैं अरे मैं तो आई गया, हे चंद्रावली मैं आई गया तुम क्यों रो रही हो, मेरे लिए कुंज सजाओ, हे राधे मेरे लिए कुंज सजा। इसलिए वैष्णव साहित्य में हम लोग जब यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे ये वैष्णव साहित्य हम लोग पढ़ते थे, उसमें सुंदर एक कीर्तन भी है जिससे हमारे विदेशी लोग जो है उस कीर्तन के नाटिका रूप में क्या बोले नृत्य के रूप में नृत्य नाटिका प्रकाश करते हैं। मैंने उनको बोला ये करो, थोड़ा बहुत उनको जो है मैंने दिक निर्देशन दिया, बहुत सुंदर नृत्य करते हैं वो लोग है, कभी समय हो तो अभी भागवत सप्ताह आप लोगों को दिखाएंगे ये ऐसे कैसे वास्तव उसके बंगला कीर्तन है,
थोड़ा सा बंगला की भाव तब क्या समझ में आ जाएगा, वो वास्तव रूप में चैतन्य महाप्रभु की भाव और राधा जी की भाव है। क्या वो कीर्तन है, तुमरा सखी तोरा कुंज सजाओगो, सखी तोरा कुंज सजाओगो, आसीलो आसीते पारे अमार प्राण प्रियतम, सखी तोरा कुंज सजाओगो। एक्चुअल दिस इज द मूड ऑफ लॉर्ड चैतन्य महाप्रभु, there are two moods of Lord Chaitanya Mahaprabhu, the external and internal, that is called the Gundicha Marjan. Gundicha Marjan ki jo lilaye jo hai ye do bhag hai, ek upari bhag kya hai, sadhak ke liye shiksha dete hain hamare hriday rupi mandir ko kaise marjan kare kaam krodh adi duravrutti ko, ye upar ki bhag hai, kintu andar ki bhag hai jo antarnihit Chaitanya Mahaprabhu ke bhav kya hai, radha ji ke bhav kya, krishna आ रहे हैं कहां से, कृष्ण जो है द्वारकापुरी से वृंदावन पधार रहे हैं, ये समाचार मानो किसी प्रकार से कोई गोपी के बाद राधा जी के कान में पड़ी, किंतु उस समय राधा जी क्या करें, यदि हमारे प्राण प्रियतम आ रहे हैं हम लोग दुख सहन करें, किंतु हमारे प्राण प्रियतम यदि आकर के देखे ये कुंज सजा नहीं गया, कुंज में धूल पड़ा हुआ है, तो कृष्ण के दुख, कृष्ण सुख के लिए वह विरहावस्था में संग राधा जी अपनी सखियों के कह रहे, सखी तोरा कुंज सजाओ गो, आसी लो आसी ते पारे अमार प्राण प्रियतम, बहुत सुंदर कीर्तन है। समय तो कम है इसलिए मुझे भी जाना है, आप लोग के भी समय है, बहुत ही सुंदर मार्मिक भाव उसमें है। मैंने पिछले साल जो है चैतन्य भागवत के समय और ये दिल्ली डिवोटी के द्वार भी कराया, गुजरात प्रोग्राम में भी जय इसी को भी कराया था, बहुत सुंदर, सब लोग प्रसन्न हुए, वास्तव रूप में भाव क्या है थोड़ा इसके समझो। तो आइए कथा में, श्री कृष्ण द्वारिकापुरी में कवि हा राधे हा ललिते हे विशेखे, कवि मां जसोदा हे मां जसोदे, तुम रो मत, कृष्ण को भी भूल नहीं गए अपने मां जसोदा, मातृ प्रेम को भी भूल नहीं सकते, पिताजी कर रहे नंद बाबा पिताजी मैं आ रहा हूं, यहां तक भी कृष्ण कभी धवली धवली प्रसिंगी मृदंगमुखी ऐसे गायों के नाम लेकर के, समली धवली ऐसे नाम लेकर के रोते हैं, रात में सपन सपन में ऐसे रोते रहते हैं, विरह की दशा वो है क्या चीज, जिससे कथा प्रसंग तो बहुत है, इसके एक ही कथा मैं सुनाता हूं, जिसके हमारे आचार्य पाद सुंदर में गर्ग संहिता में और भी सुंदर रूप में वर्णन कर दिया है, पुराण की कथा भी है। जब कृष्ण पहुंचे कहां, समंत पच्चक पंचक कुरुक्षेत्र में पहुंचे, और उस समय ये समस्त जब पट्ट महिषियां कौन कौन, ललित है रुक्मिणी सत्यभामा लक्ष्मणा नागनजित कालिंदी मित्रविंदा, तो ये समस्त जो विशेष करके 16108 में आठ जो पट्ट महिषी की विशेष वैशिष्ट दिखा है, एक्चुअल वो लोग जो है प्रकाश विग्रह और राधा ललिता, वो लोग भी तड़पने लगे, क्योंकि कृष्ण कभी कभी द्वारिकापुरी में भाव में इतने अविष्ट हो जाते हैं, और अविष्ट होकर के महिषी के सभा में वो क्या सभा नाम है, सुधर्म सभा में वो समस्त गोपियों की महिमा वर्णन करते रहते हैं, कभी कोई सखी मान कोई क्वीन माने महिषी मान कर लेती है, सत्यभामा मान कर लेती है, तो कृष्ण इतने गुस्सा हो जाती है, हे सत्यभामा सत्राजित के कन्ना तुम मुझे क्या समझ करके रखे हो, तुम्हारे कौन सा रूप जौवन है, कौन से तुम्हारे ये है, तुम मेरा मान करते, मैं वो गोपी का नाम ले लिया तुम मान करते, तुम जानते हो उन लोग के जो सौंदर्य राधा ललिता आदि ऐसे सखियों के सौंदर्य माधुर्य तुम लोग की तरह एक और क्या बोले पासन के बराबर, पासन समझते कि नहीं, बोले दाढ़ी पल्ला है ना, बोले तराजू जो है तराजू को ठीक बैलेंस ठीक करने के लिए वो थोड़ा से मिट्टी रख देता है किसी तरफ, उसके कहा जाता है क्या बोलते हैं
पसान बोलते हैं तराजू में। बोले उसी प्रकार वह समस्त गोपियों की राधा ललिता के सौंदर्य माधुर्य वो बराबर नहीं, और क्या उन लोग जो प्रेम, उन लोग जो सेवा वृत्ति, एक पान की बीड़ी सजना तुम्हारे भी नहीं आता है, उन लोग जो नित्य गीत वो तुम लोग के पास, तुम लोग क्या कुछ नहीं। मैं कोई स्त्री न पुरुष नहीं हूं, कृष्ण कभी कभी ऐसे भी कहते हैं, मैं कभी ऐसे स्त्री, ऐसे स्त्री न बने जो स्त्री के द्वारा वशीभूत, काम के द्वारा वशीभूत हो जाता है। मैं स्त्री न पुरुष नहीं हूं कि तुम लोग के काम करवा सुंदर जो माधुर्य के मैं वशीभूत, ऐसे नहीं। जिससे हमारे श्रीमद भागवत में कहते हैं उद्दाम अप विसुना मल बल गुहास बिलावलोकनम सुत गोस्वामी पाद कहते हैं, हे महाराज, हे सब सोनकादि ऋषि कौन क्या मैं बोलेंगे, ये वो सब गोपियों के सुंदर जो माधुर्य क्या बोलेंगे, और उसी गोपियों के जो प्रकाश विग्रह कौन ये सब सत्यभामा आदि, उनके सुंदर जो माधुर्य की जो है वो वर्णन करना भी संभव नहीं। जिनके उद्दाम भाव समुद्र के लहरी के भांति चलते रहते हैं, उद्दाम भाव सुनो मलबल को हास, वो समस्त रुक्मिणी सत्यभामा के इतने सुंदर मंद मुस्कान, इतने सुंदर रूप, तिरछी नजरों के द्वारा चितवन के है लुभाने वाले, जहां पर कामदेव वहीं पर जाकर के मूर्छित हो जाते हैं, किंतु मूल कामदेव कौन है, कृष्ण, वह समस्त महिषी के रूप माधुर्य के द्वारा मोहित नहीं होते, भागवत में वर्णन है। तो इसके कहने की तात्पर्य जो है, रुक्मिणी सत्यभामा आदि के सौंदर्य माधुर्य यदि एक तरफ रखा जाए और एक तरफ ललिता विशाखा राधा जी के सौंदर्य, बोले क्या कुछ नहीं, बोले राधा ललिता आदि के सौंदर्य माधुर्य भाव माधुर्य है, माधुर्य माने की भाव माधुर्य, हाव भाव हेला किंचित प्रकार, 20 प्रकार के जो समस्त जो अलंकार अधिक आ गया है, इसे तो भक्ति बनाओ ठाकुर क्या कहते हैं, नाना नाना विध अलंकार करे झलमल, हरि मन विमान बदन उज्जल, विशाखा दी सखी गण नाना रागे गाय, प्रिय नर्म सखी जत चामर डुलाय। हम लोग कीर्तन में करते हैं ना है? अभी जो आरती आरती जो करते हैं, ये है क्या जी, नाना विध अलंकार करे झलमल, हरि मन विमोहन बदन उज्जवल, विशाखादि सखी गण नाना रागे गाय, प्रिय नर्म सखी जत चामर डोला। वास्तव ये गुरुदेव ने एक बार व्याख्या किया था दिल्ली में, याद है, ये जो भाव अतीव गुण है, बोले ललिता विशाखा राधा जी के भाव की मधु जो कौन वर्णन कर सकता। चलो आगे की कथा मैं सुनाता हूँ, टाइम हो गया ना, इतने सुंदर जो भाव वो वर्णन करते जा रहा, तो ललिता विशाखा आदि के भाव कौन वर्णन करे। तो अभी कुरुक्षेत्र में वही रुक्मिणी सत्यभामा आदि कृष्ण के मुखारविंद से जो गोपियों के महिमा श्रवण किया, और वो लोग भी उत्कंठित होने लगे और राधा ललिता को दर्शन कर करके, ये कुरुक्षेत्र मिलन जब एक तरफ ये लोग आ गए, माने द्वारकावासी लोग, उनके टेंट एक तरफ लगा गया, विशाल मैदान है कुरुक्षेत्र जो है, एक तरफ द्वारकावासी के द्वारकावासियों की टेंट लगाया गया है, और दूसरी तरफ ब्रजवासियों की टेंट लगाया गया है, और एक तरफ द्वारका क्या बोले हस्तिनापुर वासियों के तरफ टेंट लगाया गया, अलग अलग ग्रुप अलग अलग लोगों के टेंट एक साथ मिले नहीं है। उस समय शाम के समय ये समस्त रुक्मिणी सत्यभामा आदि पधारे, और उस समय ये लोग कुरुक्षेत्र आने के लिए एक ही इन लोग के मन में इच्छा है जे राधा आदि गोपियों की दर्शन कर। शास्त्र में वर्णन करते हैं ये रुक्मिणी सत्यभामा आदि द्वारकापुर से कुरुक्षेत्र क्यों पहुंचे, एक ही उद्देश्य है जो कृष्ण सदा सर्वदा जे राधा आदि गोपियों की जो महिमा गुण महिमा जो वर्णन करते हैं वो है क्या चीज, उनको दर्शन करने के लिए लालसा लेकर के आए। तब उस समय कृष्ण शाम के समय, माने शाम के समय पहुंचे ना, तो उस समय समस्त ललिता एक समस्त रुक्मिणी सत्यभामा आदि कृष्ण के कहने लगे, हे पतिदेव हम लोग उनको दर्शन कराओ
और जिसके नाम लेकर के आप अपने सभा में उनकी भाव माधुर्य व्याख्यान करते हैं, उनके दर्शन करा। कृष्ण कहने लगे, हे रुक्मिणी, हे सत्यभामे, धैर्य धारण करो, काल प्रातः काल में आप लोग को मैं जरूर दर्शन कराऊंगा। प्रातः काल हुई, रात में सत्यभामा रुक्मिणी आदि समस्त महिषी जो है सहन करे सो नहीं पाए, क्योंकि वही चिंतन करने लगे राधा जी कैसे है, उनकी भाव माधुर्य क्या है। जब प्रातः काल में उठे, कृष्ण अपने प्रातः कृत्य आदि करके जब उठे और रुक्मिणी सत्यभामा आदि समस्त महिषियां जो है कृष्ण के पास जाकर के बोले, हे प्राण प्रियतम, हे पतिदेव, उनको दर्शन करा। और ठीक उसी समय श्रीमती राधिका दूषित बहुत दूर राधा जी खड़ी हुई थी, बस कृष्ण दूर से राधा जी की दर्शन के कृष्ण कृष्ण स्वयं ही मूर्छित हो गए, जिससे हमारे रूप गोस्वामी पाद उज्जवल में ग्रंथ में इसको वर्णन करते हैं। बोले कृष्ण जब कहने लगे, हे रुक्मिणी सत्यभामा, देखो वो तप्त कांचन गौरांगी तपे हुए सोने के भांति जिनके उज्जवल वर्ण है, जिनके सुंदर घुंघराले वाले केश राजी, जिनकी अंग छटा चारी दिशा को जो है उजाला कर दिया। इतने ही कहा करके बस कृष्ण मूर्छित हो गए। और इतनी कृष्ण मुख से इतने शब्द निकला, हा राधे, हा राधे, ऐसे कर कृष्ण मूर्छित हो। इसके आगे की कथा कोई समय हो तो बताएंगे, ये रुक्मिणी सत्यभामा कैसे राधा जी के साथ मिले और उनके साथ कैसे सेवा आदि की, ये समस्त बहुत सुंदर कथाएं है। बोलो श्री राधा रानी की। अभी मिलन नहीं हुआ, अभी रुक्मिणी सत्यभामा के साथ राधा जी के साथ मिलन नहीं हुआ, केवल दूर से जो है दर्शन किया, जिससे हमारे रूप गोस्वामी पाद वर्णन कर रहे हैं। बोले जिस प्रकार तीन नदियां एकत्रित मिली तो होकर के घूर्णावर्त हो जाता है। तीन नदियां क्या क्या है? गंगा, यमुना, सरस्वती, त्रिवेणी। हमारे रूप गोस्वामी पाद वर्णन दे रहे उज्जवल रुक्मिणी ग्रंथ में। यदि उज्जवल रुक्मिणी आप अध्ययन करें तो हमारी बात समझ में आ जाएगा, नहीं तो कुछ नहीं आएगा। नहीं आएगा तो कोई भी बात नहीं, किसी जन्म में आ जाएगा आपको। एक बार सफर में नहीं आता है, पत्थर में एक बार क्या बोले रेखा खींचने से नहीं आता है, बार बार खींचने पर वो आ जाता है। तो कोई कहते महाराज तो मेरा समझ में नहीं है, मेरे को कोई बात नहीं, घबराने की कोई बात नहीं है, घबराओ मत, सुनो बार बार सुनो, सिन्नतां सकता कृष्ण पुण्य सेवने कीर्तनम कथा बार, एक दिन प्रभु की कृपा तुम्हारे ऊपर हो जाएगा और इस कथा को तुम समझ में आ जाएगा। कहते मेरा समझ में तो नहीं आए, नहीं समझ में आए कोई भी बात नहीं, हम भी उज्जवल रुक्मिणी जब पढ़ना शुरू कर दिया मेरे समझ में नहीं आया, गुरुदेव के पास गए, गुरुदेव कहने बोले चिंता मत करो बार बार पढ़ो। हम उस समय जो है हम जो ब्रह्मचर्य हमारे शिवानंद तीर्थ महाराज मैं से और ये लोग हम लोग एकत्रित होकर के ये उज्जवल रुक्मिणी के पढ़ते थे और टीका पढ़ते थे, याद आ गया तीर्थ महाराज का प्रश्न। और फिर जहां जहां हम समझ में पाते थे फिर गुरुदेव के पास जाते थे, गुरुदेव उसको सुंदर रूप में समझाते थे तो याद आ जाते हैं। और विशेष करके हम यहाँ पर इसलिए आए हैं, यह पर गुरुदेव जो है वो लाइट जल रहा है, गुरुदेव उसी पर अंतिम जो है 2010 28 दिसंबर की किताब मेरा स्मरण आ जाता है, कितना 2008 December 29, not because 29 Gurudev December 28 Gurudev, 29 8 Gurudev he was sitting just the balcony of that, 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 that,
Sa. Then Gurudev, he buried few words, he told. Actually, what is that?
In Gambhira, that sometime Lord Chaitanya Mahaprabhu completely was intoxicated with that Vipralambha and transcendental madness of Srimati Radhika. And Chaitanya Mahaprabhu thinking, I am Radha. I have to meet with Krishna. Then Chaitanya Mahaprabhu and jumped in the wall of Gambhira and came on the beach. And he saw this, oh, this is thinking, this is Jaguna. Then Chaitanya Mahaprabhu and jumped in the water of the ocean because thinking, this is Jaguna. And floating in there. And floating and coming this place. And that day, one fisherman, he was fishing. And then in the then one big fish and came in his net. He was very happy. And, oh, my life is now successful. Today I got big fish. But when he pulled out the net from the water, then took one big dead body. And about 3-4 meters long. And his eyes and everything was upside down. And hands and legs very long. And the joints of the complete world. And making sound. That time fisherman, he thinking, oh, this is ghost. Then he thinking, what will do now? And then ghost chanting Nisinga mantra. Balo Nisinga jai jai Prahlada jai jai Nisinga jai jai Balohito Nisinga Parato Nisinga Hito Nisinga Parato Nisinga Jato Jato Jami Tato Nisinga Jato Jato Jami Tato Nisinga Nisinga Mami Saranam Tapate Nisinga Mami. He was chanting this Nisinga mantra. But when he chanted this Nisinga mantra, then the ghost making sound more and more. Then ghost is thinking, hey, that fisherman thinking, but what will do now? Maybe I will die. The ghost possesses my body. Ghost, mere hidaye mein, mere sharir mein pravesh. Main mar jaun to mere putri, mere beta, beti sab mar jayenge. इसलिए ऐसे विचार करके वो घोष क्या करने लगे, भूत छुड़ाने के लिए चल पड़े, जिसके क्या बोलते हैं, भूत छुड़ाने के लिए घोष, तांत्रिक के पास, पूजा के पास चले, तांत्रिक के पास चले। और इधर गंभीरा में स्वरूप दामोदर राय रमणंद जैसे नित्य प्रत्यह आते हैं, जब आकर के देखा ये चैतन्य महाप्रभु का, महाप्रभु के सेवक गोविंद को पूछा, hey, महाप्रभु के कोई शब्द नहीं आ रहे। महाप्रभु रात 3 बजे उठ करके हरिनाम करते हैं। बोला अभी तो 4 बज गया, 4:30 हो गया, 5 बज गया। गोविंद बोले नहीं नहीं, काल रात तक, बहुत रात तक चैतन्य महाप्रभु नाम कर रहे थे, शायद अभी सो गए। सो गए 4 बजे, महाप्रभु कभी 4 बजे तक सोते नहीं है, 5 बजे, 5 बजे दरवाजा खोलो। गोविंद बोले नहीं नहीं खोलेंगे। जब तक दरवाजा खोला, गंभीरा, कल हम लोग गंभीरा गए ना, शायद आप लोग आज भी गए, गंभीरा के दरवाजा खोला तो देखा तो महाप्रभु है ही। सब विचार कर रहे, महाप्रभु कहाँ चले गए, सब डर गए, हो सकता है महाप्रभु इसी प्रकार इसी बहाना से अपने अंतर्ध्यान लीला को प्रकाश किया। साथ ही साथ किंग प्रताप रुद्र के समाचार दिया गया, चारी तरफ आग की भांति महाप्रभु की समाचार फैल गया, जिस महाप्रभु गंभीरा में नहीं। सब भक्त लोग रोने लगे, किंग प्रताप रुद्र आकर के विचार करने लगे, मैं चारों सेना को भेजता हूँ, कहाँ है महाप्रभु कहाँ। और सब भक्त लोग महाप्रभु के खोजने लगे, और स्वरूप दामोदर इसी रास्ते में समुद्र के बीच होते हुए आने लगे, और वो मछुआरा, फिशरमैन मछुआरा, वो जा रहे थे और क्या जप कर रहे थे, कहते हरे कृष्ण ना, क्या बोल रहे थे वो, निसिम, एंड उनके सारे शरीर ऐसे हो रहा। स्वरूप दामोदर बोले, हे क्या बात हुई, बोले वो मछुआरा बोले, बोले देखो मैं नित्य प्रत्यय,
ये समुद्र में जाल फैला करके मछली पकड़ता हो, ये जहाँ पर रात रात हो जाना चाहिए भूत पिशाच के डर होता है, इसलिए मैं और रोज निशा मंत्र जप करके मैं आता हूँ। किंतु आज जाल में एक बड़ा मछली आ गया, किंतु ऊपर में उठा दे मछली नहीं है, वो एक मृत शरीर, और वो मृत शरीर नहीं है, भूत है, उसमें भूत पड़ा हुआ है और मेरे शरीर में भूत लग गया। और स्वरूप दामोदर देखा वास्तव रूप में उनके शरीर में जो है ये भावों की जो है प्रेम की विकार दिखाई पड़े। स्वरूप दामोदर विचार करने लगे जरूर किसी न किसी प्रकार के चैतन्य महाप्रभु के प्रकाश वर्ष किया, नहीं तो इसके हृदय में ऐसे प्रेम कैसे उत्पन्न। स्वरूप दामोदर ने कहा अच्छा बताओ वो भूत कहाँ है, डेड बॉडी कहाँ है? बोले मैं नहीं जाऊंगा वहां पर। चैतन्य स्वरूप दामोदर बोले तुम्हें जाने की जरूरत नहीं है। स्वरूप दामोदर बोले तुम भूत छुड़ाने की जरूरत नहीं है, मैं भूत छुड़ा देता हूँ। स्वरूप दामोदर ने 3 थप्पड़ उसके मारा, बोले हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम राम राम। बोले तुम्हारे भूत चला गया, आओ दिखाओ वो कहाँ है। वो मछुआरा दूर से दिखा, बोले देखो जाल के अंदर भी अभी तक पड़ा हुआ है, वो भूत पिशाच भी पड़ा हुआ है। स्वरूप दामोदर आकर के देखे क्या चैतन्य महाप्रभु की दिव्य उन्माद दशा में जो दशाएं होती है, 3-4 मिटान में हो गए उनके ये भुजाएं जो है वो ऐसे। स्वरूप दामोदर ने किया कि महाप्रभु के बीच में रात के कीर्तन करने लगे, हरिहराय नमः कृष्ण जादवाय नमः जादवाय माधवाय केशवाय, इस प्रकार जब कीर्तन करने लगे तो कुछ समय के बाद चैतन्य महाप्रभु के शरीर उनके जो जैन है फिर स्वरूप दामोदर महाप्रभु के जाल से निकाला और उनके स्नान करा करके महाप्रभु के साथ लेकर चलने लगे। और बोले स्वरूप दामोदर प्रभु आप कहाँ चलेंगे? स्वरूप चैतन्य महाप्रभु बोले आज मैं वृंदावन में राधा कुंड में चले गए, और वहां पर देखा कृष्ण गोपियों के साथ राधा कुंड में जल विहार करे, तीरे बसी देखी आमी सखरे संगे कृष्ण विहार। चैतन्य चैतन्य कहते हैं संग चैतन्य महाप्रभु कहने लगे आज मैं वृंदावन में गए और वृंदावन में राधा कुंड के तट पर बैठे और देखा कृष्ण कैसे छल कपट है मुझे छोड़ करके और राधा कुंड की जल में सखियों के साथ विहार करते हैं। तीरे बसी देखी आमी सखी गणे संगे कृष्ण अरे जले रे विहार, इस समस्त भाव को बोली। और इसके बाद चैतन्य स्वरूप दामोदर भक्त क्यों मैं करूं चैतन्य गुरुदेव 2010 दिसंबर 28 डिपार्चर है गुरुदेव गुड टू देखो दिस द चक्र तीर्थ एंड चैतन्य एंड माय गुरुदेव आल्सो इंडिकेटेड दिस दिस मुसान यार लॉर्ड चैतन्य महाप्रभु हाउ मैनिफेस्ट इज दिव्य उन्माद दशा गुरुदेव जस्ट फ्यू वर्ड्स दिस इज आल्सो रिकॉर्ड यू कैन चेक एंड यूट्यूब दिस कथा सो आई रिमेंबर गुरुदेव ही मैनिफेस्टेड हिज अप्रकट लीला इन हियर बिकॉज दिस द विप्रलंब भाव ऑफ लॉर्ड चैतन्य महाप्रभु एंड लॉर्ड एंड he also served Lord Chaitanya Mahaprabhu Pulambabab and simultaneously he served Divine Brother Radha and Krishna what is his name? Raman Manjari Vipralamba and Metin Radha Krishna that is called Sambhogmai Lila and Chaitanya Mahaprabhu Lila that is called Vipralamba so Gurudev at a time he served Radha Krishna Sambhogmai Lila and Chaitanya Mahaprabhu's Lila जय श्री गुरुदेव की जय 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 श्री गुरुदेव की जय ब्रह्मस्थान की उत्मानंदे एवरीबॉडी कम टू टेक दर्शन गुरुदेव एंड भजन कुटी देन एज सून एज पॉसिबल वी शुड रिटर्न बैक आवर प्लेस एंड आवर प्रसाद इज वेटिंग फॉर देम बहुत प्रेमा जय श्री गुरुदेव मालवन महाराज की जय।